करने आप। जी सर, ठीक है। अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت بڑا مہربان اور رحیم ہے. اے لوگوں، اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پچھلے لوگوں کو پیدا کیا، یہی تمہارا بچاؤ ہے. جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنایا اور آسمان سے پانی اتار کر اس میں پھل پیدا کرے تاکہ تمہیں روزی دے، خبردار باوجود جاننے کے اللہ کے شریک مقرر نہ کرو. صدق اللہ العلی العظیم. جزاک اللہ علی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری آواز کلیئر ہے؟ سب کو سلائڈ شو ہو رہی ہیں؟ یس سر، ہو رہی ہیں. اوکے جی، لاسٹ ہوگا ہمارا انشاءاللہ آج پہلے چیپٹر کا کلیکٹیو نوٹ بک. ایک انڈیویجول نوٹ بک ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے کلیکٹیو. انڈیویجول یہ ہے کہ جو بچہ کلاس ورک یا ہوم ورک کر رہا ہے اپنی کاپی کے اوپر، اس کو ہم انڈیویجول نوٹ بک کہتے ہیں. اور جیسے ہم نے کوآپریٹیو لرننگ میتھڈز پڑھے تھے، اس میں ہم نے کہا کہ بچے جو ہے وہ گروپ کی شکل میں کام کر رہے ہوتے ہیں. تو جب ایک گروپ جو ہے ایک نوٹ بک کو مینٹین کرتا ہے، اس کو ہم کلیکٹیو نوٹ بک کہتے ہیں. اس طرح ایک اسپیلنگ نوٹ بک ہوتی ہے. انگلش کا جو ٹیچر ہے وہ ڈیفیکلٹ ورڈز جو ہوتے ہیں ان کے میننگز لکھا آ رہا ہوتا ہے. کسی بھی لینگویج کو آپ لے سکتے ہیں یہاں پہ. تو اب اس کی جو بچہ اسپیلنگ بھی لکھتا ہے، آگے ورڈز کے میننگ بھی لکھتا ہے، تو اس کو ہم اسپیلنگ نوٹ بک کہتے ہیں. یہ اسٹوڈنٹ نے اپنے حساب سے، اپنی ترتیب سے ڈیفیکلٹ ورڈ کی، یا وہ خود ڈیزائن کر لیتا ہے، یا پھر ٹیچر جو اس کو انڈر لائن یا نوٹ کرا رہا ہوتا ہے. ہمارا جو سسٹم ہے انگلش میں، جب ہمارا ٹیچر پڑھا رہا ہوتا ہے تو وہ تو یا تو بورڈ کے اوپر لکھتا ہے ڈیفیکلٹ ورڈ، یا انڈر لائن کرا کے ان کے میننگ لکھواتا ہے، اور یہ بھی کہتا ہے کہ یہ جو نیو ورڈز ہیں یہ آپ نے لکھ کے لے کے آنے. تو اس سے بچے کی جو مینٹل ڈکشنری ہے اس کے اندر اضافہ ہو رہا ہوتا ہے. انوینٹڈ اسپیلنگ، جب بچہ اپنی نوٹ بک پہ یا ویسے لکھنے کے دوران کسی ورڈز کے اسپیلنگ جو ہے وہ غلط لکھتا ہے، تو اس کو ہم انوینٹڈ اسپیلنگ کہتے ہیں. اور وہ کہتا ہے کہ یہ میرا ٹھیک ہے، تو اس کو ہم انوینٹڈ اسپیلنگ کہتے ہیں. اس کے بعد ہے بگ بکس. بگ بکس بڑے سائز کی بک ہوتی ہے، جس کے اندر جو ویژولز ہیں، پکچرز وغیرہ جو ہیں، وہ چیزوں کے ایڈ کیے جاتے ہیں، اس کو ہم بگ بکس کہتے ہیں. اور اس کے اندر بچے کی جو لرننگ ہے اس سے ریلیٹڈ تمام طرح کی جو ٹیکسٹ یا پکچرز ہیں وہ اویلیبل ہوتا ہے، بڑے سائز کی کتاب. آئس بریکر. آئس بریکر کیا ہوتی ہے؟ کہ جب آپ بچے کو کسی نیا لیکچر ٹاپک سٹارٹ کرتے ہیں، یا کسی نئی سچویشن میں بچے کو ان کرنے کے لیے کوئی ایکٹیویٹی، کوئی کویسچن، ٹھیک ہے، وہ آپ کا کوئی سوال ہو سکتا ہے، کوئی فزیکل ایکسرسائز ہو سکتی ہے، ٹھیک، کوئی بھی کام، چھوٹی سی ایکٹیویٹی جو آپ کراتے ہیں تاکہ بچہ آپ کا فریش ہو جائے اور تیار ہو جائے نئے ٹاسک کو سیکھنے کے لیے، اس کو ہم آئس بریکر کہتے ہیں. ایکٹیویٹیز ڈیزائن ٹو ہیلپ پیپل ٹو گیٹ ایکوینٹڈ ان نیو سچویشن اور انوائرمنٹ. اس کے بعد ہے ریپس. بچے جو سانگز لکھتے ہیں ان کو ہم ریپس کہتے ہیں. بایو پوئمس. بچے جو پوئمس لکھتے ہیں ان کو ہم بایو پوئمس کہتے ہیں. کمپوزیشن، وہ ریٹن ورک، یہ کوئی ایسے ہو سکتا ہے، کوئی لنگوسٹک کا ورک ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی سمری ہو سکتی ہے. وہ ریٹن ورک جو ایک بچہ لکھتا ہے، کوئی بھی اس کا ڈیبیٹ، ایسے اس طرح کا کوئی پیراگراف، تو اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ کمپوزیشن بولتے ہیں. پیئر ٹیوٹورنگ آپ پڑھ چکے ہیں، جب بچہ دوسرے بچوں کو پڑھاتا ہے اور وہ صرف ایک ہی ہوگا، پڑھنے والا پڑھانے والا ایک ایک ہوں گے، تو یہ پیئر ٹیوٹورنگ ہوگی. ڈوائٹ ڈبلیو ایلن نے دی تھی. ڈوائٹ ڈبلیو ایلن نے مائکرو ٹیچنگ کا کانسیپٹ بھی دیا تھا. پیئر کویسچننگ، پیئر ٹیوٹورنگ کے دوران ایک بچہ دوسرے بچے سے جب سوال کرتا ہے تو اس کو ہم پیئر کویسچننگ کہتے ہیں. اس کو پیئر اپریزل یا پیئر اسیسمنٹ بھی کہا جاتا ہے. پیئر کویسچننگ کا دوسرا نام پیئر اپریزل یا
और तीसरा नाम पीयर असेसमेंट भी होता है। पेयर वर्क, जब दो बच्चे मिलकर किसी काम को सर अंजाम दे रहे होते हैं तो वो पेयर वर्क होगा। अच्छा, इसी तरह जो छोटे बच्चे हैं उनको माएँ जब सुलाने के लिए छोटे छोटे सॉन्ग सुनाती हैं, या हमारी जो मुस्लिम मदर्स होती हैं उनका तो अपना एक स्टाइल होता है, तो उसको क्या बोलते हैं? जी लोरी कहते हैं ना। हाँ लोरी, इंग्लिश सर में क्या बोलते हैं? कह सकते हैं उन्हें लोरी। हाँ वो लिरिक्स। जी उसी लोरी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जी फॉकटेल्स। फॉकटेल्स क्या? फॉकटेल्स, फॉकटेल तो स्टोरीज को कहा जाता है ना। स्लाइड में लिखा आप पे। जी जी क्या बोलते हैं जी? कभी सुनी है स्टो ये लोरीज? जी हल्की हल्की सुनते तो नहीं है, खुद ही अपने बच्चों को देते हैं। अच्छा, लेकिन ये हमें पता नहीं है इसको कहते क्या। सर वो लोरी को जो है वो हम एज अ लोरी भी यूज कर सकते हैं इंग्लिश में। हाँ नहीं, इसको लुलाबाई कहते हैं, बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं। इसको लुलाबाई कहते हैं इंग्लिश के अंदर। और ये जो स्टोरीज होती हैं ये हम बच्चों को सुनाते हैं, और हमारी जो ईसी टीचर्स होती है ना नर्सरी क्लास की टीचर, तो वो भी ये यूज़ करती है। उसके बाद है क्लास क्लाइमेट। क्लास क्लाइमेट से मुराद वो तमाम तर इन्वायरमेंट जो एक क्लास में एक बच्चे को बच्चे की लर्निंग के लिए तैयार किया जाता है। अब इसमें देखें इसकी इंटेलेक्चुअल, सोशल, इमोशनल, फिज़िकल हर तरह की डेवलपमेंट हमने करनी है, तो हर तरह की डेवलपमेंट के लिए उसकी लर्निंग के लिए हम उसके क्लास को इक्विप करते हैं, तो ये उसका क्लास क्लाइमेट कहलाता है। उसके बाद है लर्निंग लिमिट्स या लर्निंग डिफ़िकल्टीज़। देखें लर्निंग लिमिट यानी वो चीज़ जो किसी बच्चे को कोई काम सीखने में रुकावट बन रही होती है उसको हम लर्निंग डिफ़िकल्टी बोलते हैं या फिर लर्निंग लिमिट बोलते हैं। ठीक है, कोई भी ऐसी ये मेंटल एलिमेंट, फिज़िकल एलिमेंट, कोई भी मेंटल या फिज़िकल एबनॉर्मेलिटी, इम्पेयरमेंट या प्रॉब्लम जो एक बच्चे को कोई टास्क सीखने के लिए के रास्ते में रुकावट बन रही होती है उसको हम लर्निंग डिफ़िकल्टी या लर्निंग लिमिट बोलते हैं। ये कुछ इम्पॉर्टेंट लर्निंग डिफ़िकल्टीज़ हैं। जैसे रीडिंग में अगर एक बच्चा रीडिंग सही नहीं कर रहा तो ये एक लर्निंग डिफ़िकल्टी है, डिसलेक्सिया इसको कहते हैं। इसी तरह जब बच्चा जो है डिसलेक्सिया में क्या होता है कि एक तो बच्चा बोलना जो रीडिंग बोलने को ही बोलते हैं पढ़ने को, तो बच्चा जो है वो लेट टॉकिंग देर से बोलना शुरू करता है। इसी तरह जो न्यू वर्ड्स होते हैं उनको बहुत मुश्किल से बोलना उसके लिए चैलेंज हो जाता है न्यू वर्ड्स को, अनफेमिलियर वर्ड्स को बोलना। और जो वर्ड्स हैं उनका आपस में उनकी प्रॉपर प्रोनंसिएशन या उनका करेक्ट इस्तेमाल, ये भी उसके लिए मसला होता है। तो रीडिंग डिफ़िकल्टीज़ को कलेक्टिवली हम डिसलेक्सिया बोलते हैं। उसके बाद है डिसग्राफिया। ग्राफिया राइटिंग को कहते हैं। तो जब बच्चे को उल्टा लिखेगा बच्चा, ठीक है, बी की जो बी को राइट साइड के बजाय उसके कर्व्स को लेफ्ट साइड पे वो बना देगा, उल्टा लिखता है, इस तरह के जो राइटिंग के प्रॉब्लम्स होती हैं उनको हम कलेक्टिवली डिसग्राफिया बोलते हैं। उसके बाद है एप्रेक्सिया। एप्रेक्सिया कहते हैं कि जब एक बच्चा जो है वो अल्फाज की तरतीब सही नहीं बनाता बोलने के दौरान या लिखने के दौरान, इसको हम एप्रेक्सिया कहते हैं। डिफ़िकल्टी इन पुटिंग वर्ड टुगेदर इन करेक्ट आर्डर। ठीक है, यानी अल्फाज को, मसलन जुमला है ना मैं साइकिल चलाऊंगा, तो बच्चा क्या करेगा? बच्चा कहेगा कि साइकिल चलाऊंगा। इस तरह मतलब जुमले का स्ट्रक्चर वो सही नहीं बना सकेगा। एप्रेक्सिया में वो अल्फाज को एक स्ट्रक्चर की शक्ल में, सेंटेक्स जिसे हम बोलते हैं, वो उसका प्रॉपर नहीं होगा, तो इसको हम क्या कहते हैं? एप्रेक्सिया बोलते हैं। उसके बाद है डिसआर्द्रिया। डिसआर्द्रिया कहते हैं स्पीच प्रॉब्लम, यानी वो बोल नहीं सकेगा, बोलेगा तो उसके अंदर तोतलाहट होगी, तो इस तरह के जब उसके स्पीकिंग प्रॉब्लम होंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे? डिसआर्द्रिया। स्टटरिंग, ये स्टटरिंग कहते हैं चाइल्डहुड ऑनसेट फ्लुएंसी डिसऑर्डर, अल्फाज को सही अंदाज में ना बोल सकना, जैसे वो जो जिनकी लुकनत होती है ज़बान के अंदर,
कहाँ जा रहे हो को वो बेचारे बोल तहाँ डाले हो। तो इस तरह इसको हम क्या बोलते हैं, स्टटरिंग बोलते हैं। जैसे हमारे जो पैगंबर थे मूसा अलैहिस्सलाम, तो उनकी ज़ुबान में भी लुक न थी, उन्होंने एक जलता हुआ जो अंगारा है वो अपनी ज़ुबान में रखा था फिरौन के घर जब वो बच्चे थे छोटे। तो वो इसको हम बोलते हैं स्टैमरिंग या फिर चाइल्डहुड ऑनसेट फ्लुएंसी डिसऑर्डर या स्टटरिंग। उसके बाद है ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर, हेयरिंग प्रॉब्लम है, यानी जो आवाज़ कानों तक पहुंचती है उसको सही तरह से प्रोसेस नहीं किया जाता, नहीं कर सकता एक बच्चा। आप उसे कहेंगे कि जो है वो मार्कर उठा के ले आए तो वो डस्टर उठा के ला देगा आपको, आपने इशारा किया उसने आधी बात समझी आधी नहीं समझ सका। तो इसको हम कहते हैं ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर, एक बच्चा जो आवाज़ है उनको सही प्रोसेस नहीं कर सकता। उसके बाद है डाउन सिंड्रोम, ये सिंड्रोम जितने भी होंगे ना ये क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी होती है। हमारे जिस्म के अंदर जितनी भी फंक्शनिंग है अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म के सेल्स के अंदर जो है वो न्यूक्लियस बनाया हुआ है, न्यूक्लियस के अंदर जो है वो क्रोमोसोम्स होते हैं, उनके ऊपर जीन्स लगे होते हैं, उनका काम क्या होता है, हर एक जीन हमारे जिस्म के किसी एक ख़ास काम के लिए उसके अंदर इंफॉर्मेशन प्रिंट होती हैं। ठीक है, आप जैसे मसलन आपके बालों का रंग क्या होगा आपके बाल, ये एक जीन कंट्रोल करेगा। ठीक है, इस तरह आपके जो है बालों बाल स्ट्रेट होंगे या घुंघराले होंगे ये एक अलग जीन इसको कंट्रोल कर रहा होगा। आपकी आँखों का साइज़ बड़ा होगा, दरमियाना होगा, छोटा होगा, आपकी आंखें जो है वो काली होंगी, ब्राउन होंगी या जो है वो ब्लू होंगी, किस तरह की होंगी, ये भी एक अलग जो है आपके जिस्म का जो कॉम्प्लेक्शन है आपका वो किस तरह का होगा, कलर किस तरह का होगा वगैरह वगैरह, ये सारी जितनी भी हमारी खसूसियात हैं इसको हम फिनोटाइप कहते हैं, जो बज़ाहिर हमें नज़र आती हैं। तो ये सारे के सारी एक जीन कंट्रोल कर रहा होता है। तो इन जीन्स के अंदर जब कोई म्यूटेशन हो जाती है, कोई तब्दीली आ जाती है, कोई डिस्टर्बेंस आ जाती है, तो उससे जो बीमारियां हमें पैदा होती हैं अल्लाह ताला हम सबको महफूज फरमाए, हमारे आने वाली नस्लों को भी महफूज फरमाए बीमारियों से, ये जो है वो ठीक नहीं होती। जो क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज़ होती हैं इनका इलाज आई थिंक सो मेरे इल्म के मुताबिक नहीं होता, या शायद होता होगा तो बहुत ज़्यादा महंगा है, पाकिस्तान में तो एटलीस्ट नहीं होगा। अब इससे फिर क्या होता है कि जी जो इससे यानी क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटीज जितनी भी होती हैं उनको हम सिंड्रोम बोलते हैं। तो डाउन सिंड्रोम क्या है, ये फिज़िकल और मेंटल रिटार्डेशन है। फिज़िकल से ये आप नज़र आ रहा होगा आपको, इस शेप के जितने भी इस बीमारी के जितने भी बच्चे होंगे उनकी शक्लें आपको सिमिलर लगेंगी, आप कहेंगे कि ये तो मैंने फ़लाँ जगह भी देखा था। तो इनकी जो है वो गर्दन होती नहीं है, जैसे यहाँ पर अगर आप इसको देखें इसकी गर्दन आपको नज़र ही नहीं आ रही। ठीक है, छोटे छोटे कान होंगे, गर्दन नहीं होगी। ठीक है, फ्लैटेंड फेस होगा, छोटे छोटे हाथ पांव होंगे, तो ये बच्चा आपको नज़र आ रहा है। तो इस तरह की जो है इसको हम डाउन सिंड्रोम बोलते हैं। उसके बाद है हार्ड ऑफ हेयरिंग, हार्ड ऑफ हेयरिंग से मुराद ये है कि ये डेफ तो नहीं होते, सुन तो सकते हैं बट सही तरह से नहीं सुन सकते, ऊँची आवाज़ में सुनते हैं, इसको हार्ड ऑफ हेयरिंग कहते हैं। इमोशनल डिस्टर्बेंस, अम्मी अब्बा की लड़ाई हो गई, फैमिली में किसी की डेथ हो गई, ठीक है, सैलाब आया, बेघर हो गए, खुदा ना खास्ता, इस तरह के जो मसाइल हैं इससे इमोशनली एक बच्चा डिस्टर्ब हो जाता है। ठीक है, या उसको खाना टाइम पे नहीं मिला, उसकी मर्ज़ी के कपड़े, उसकी मर्ज़ी का खाना, बैग एट्सेट्रा, कोई भी ऐसी चीज़ उसको जब हम नहीं प्रोवाइड करते तो इमोशनली हमारा बच्चा थोड़ा डिस्टर्ब होता है, इसको हम इमोशनल डिस्टर्बेंस कहते हैं। ठीक है, तो इसमें जो है वो काफ़ी सारे फैक्टर आ सकते हैं जिनकी मैंने आपको एग्ज़ैम्पल्स दी हैं। स्पीच लैंग्वेज, ये सारे उस बच्चे की अब लर्निंग को मुतासर कर रहे होंगे क्लास के अंदर। उसके बाद है इसकी स्पीच लैंग्वेज इम्पेयरमेंट, स्पीच लैंग्वेज इम्पेयरमेंट, ये ओवरऑल स्पीच से रिलेटेड सारे प्रॉब्लम्स हैं। अब इसमें आवाज़ निकालना, आवाज़ या अल्फाज का सही इस्तेमाल है, ठीक है, या प्रोनंसिएशन है, या सेंटेंस स्ट्रक्चर है, तो ये कलेक्टिवली स्पीच लैंग्वेज इम्पेयरमेंट इसके अंदर आ जाएगी, यानी कम्युनिकेशन। ठीक है, जो कम्युनिकेशन टू वे प्रोसेस होता है तो वो सारे कलेक्टिवली जो है इसके अंदर आ जाएंगे। आर्टिज़म और आर्टिज़म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर ASD, ये ब्रेन डिसेबिलिटी है, ये पहले 3 साल के अंदर, बर्थ के 3 साल के अंदर बच्चे को ये डिफ़िकल्टी हो सकती है। ASD, आर्टिज़म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, ये बच्चे की जो वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है
ये जो है इसमें लेट डेवलपमेंट होती है, यानी बच्चा सही अंदाज से वर्बल और नॉन वर्बल, वर्बल तो ज़ुबान का इस्तेमाल होता है, नॉन वर्बल इशारों के नायों का इस्तेमाल ये सही तरह से नहीं कर सकता। सेरिब्रल पाल्सी इसको इम्पेयर्ड मसल कंट्रोल है, यानी बच्चे का अपने मसल्स के ऊपर कंट्रोल नहीं होता, मुकम्मल तौर पर कंट्रोल नहीं होता। जैसे कुछ लोगों के हाथ हिलते रहते हैं, गर्दन हल्की सी हिलती रहती है, आंखें मुसलसल हिलती रहती हैं, तो ये इस तरह के मसाइल होते हैं। इम्पेयर्ड मसल कंट्रोल है, लैंग्वेज एंड स्पीच डिसऑर्डर इससे हो सकता है, और ये बिफोर ड्यूरिंग या आफ्टर बर्थ ये बीमारी किसी भी बच्चे को हो सकती है। अटेंशन डिफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, तो इसमें आप जितनी मर्जी बच्चे से तवज्जो कर लें, उसको डंडों से मारें, उसको प्यार से समझाएं, उसको कोई रिवार्ड दे दें, ठीक है, उसके लिए क्लैपिंग कराएं, उसके वालदैन के सामने उसकी अप्रिसिएशन करें, उसके वालदैन को बुला लें, बच्चे को मसला होता है वो फोकस नहीं कर पाता, तवज्जो नहीं कर पाता, उसको समझ नहीं आती बात की, जो मर्जी आप एफर्ट, इस तरह के बच्चे भी होते हैं हमारे यहाँ, इसको हम कहते हैं ADHD है, अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर। एंड लास्ट जो हम लर्निंग डिफ़िकल्टी पढ़ने जा रहे हैं वो है एस्पर्जर सिंड्रोम, ये भी अगेन क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी होगी, क्रोमोसोम्स में म्यूटेशन, जीन्स के अंदर म्यूटेशन की वजह से, तो डिले इन डेवलपमेंट ऑफ बेसिक स्किल्स, तो जो बच्चे की बेसिक रीडिंग राइटिंग स्पीकिंग लिसनिंग स्किल्स हैं तो ये जो है लेट डिवेलप होती हैं, तो इसको हम एस्पर्जर सिंड्रोम या परवेसिव डेवलपमेंटल डिसऑर्डर बोलते हैं। ये कुछ लर्निंग डिफ़िकल्टीज थी। अब इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो तकरीबन सवाल टेस्ट में भी आता है और इंटरव्यू में पूछा जाता है, थियरीज ऑफ लर्निंग या मॉडल्स ऑफ लर्निंग या पैराडाइम्स ऑफ लर्निंग, तो ज़्यादातर इनको हम थियरीज ऑफ लर्निंग ही बोलते हैं, या कुछ बुक्स में या कुछ जगहों पर फिर मॉडल्स ऑफ लर्निंग। याद रखिएगा थियरी या मॉडल एक ही बात होती है, ठीक है जी, थियरी या मॉडल एक ही चीज़ के दो नाम हैं। लर्निंग थियरी क्या कहती है जी? लर्निंग थियरी कहती है कि बच्चा कैसे लर्न करता है, इन्फॉर्मेशन को कैसे वो एक्वायर एब्जॉर्ब करता है, प्रोसेस करता है और अपने जहन में रिटेन रखता है। तीन चीज़ें हैं जी, लर्निंग होती कैसे है, ठीक है, यानी इन्फॉर्मेशन को कैसे बच्चा एब्जॉर्ब करता है, फिर उसको प्रोसेस कैसे करता है और अपने जहन के अंदर स्टोर कैसे रखता है, तो इसको हम कहते हैं थियरी ऑफ लर्निंग। यानी थियरी ऑफ लर्निंग मुख्तलिफ थियरीज बताएंगी कि बच्चा इस तरह से बात समझता है या उसकी लर्निंग इस तरह से होती है, इस तरह से फिर उसको प्रोसेस या रिटेन करता है, ठीक है जी। अब सबसे पहले जो मॉडल हम पढ़ने जा रहे हैं या थीरी पढ़ने जा रहे हैं वो है बिहेवियरिस्ट लर्निंग थीरी या बिहेवियरिज्म मॉडल। बिहेवियरिज्म जो है, JB वाटसन ने ये टर्म इंट्रोड्यूस करवाई थी, इसने एक आर्टिकल लिखा था बिहेवियरिस्ट मैनिफेस्टो 1913 में, तो ये एक तो फादर ऑफ बिहेवियरिज्म है, तो इसके अलावा इसने उसी के इस आर्टिकल के अंदर लिखा था कि जो इन बॉर्न इमोशंस होती हैं ना, वो फेयर लव एंड एंगर, ये बच्चे की पैदाइशी जो है वो इमोशंस हैं, और फेयर जो है वो मास्टर इमोशन होती है बच्चे की, खौफ जो है उसकी सबसे बड़ी इमोशन होती है। तो छोटा सा बच्चा होता है, आप उसको सुलाते हुए भी डराते हैं कि वो फलां चीज़ आ जाएगी, कुछ खिलाते हुए भी डराते हैं, उसको वो रो रहा हो तो उसको चुप कराते हुए भी, तो ये फियर एक ऐसी इमोशन है जिससे बच्चा बहुत जल्दी ब्लैकमेल हो जाता है। तो इसलिए उसने कहा था कि जो फियर है ये तो पैदाइशी होती हैं, खौफ फियर, खौफ लव यानी उन्स प्यार मोहब्बत एंड एंगर और गुस्सा, ये पैदाइशी होती हैं बच्चे के अंदर, ये इन्वायरमेंट से नहीं सीखता। जैसे हमने प्रायोरी नॉलेज पढ़ा था, पोस्टीरियोरी नॉलेज पढ़ा था, तो ये भी उसी उस कैटेगरी के अंदर भी आ सकते हैं, प्रायोरी के अंदर बच्चे के अंदर फेयर लव और एंगर का जो नॉलेज है वो अल्लाह ताला की तरफ से इनबिल्ट होता है उस बच्चे के पास। तो अच्छा जी, ये दो बातों की वजह से वो बहुत मशहूर है वाटसन, एक उसने रैट्स पे एक्सपेरिमेंट भी किया था, ये आगे हम साइकोलॉजी में इसके तीनों काम डिटेल में जाके देखेंगे। अच्छा, उसने क्या कहा, उसने कहा कि जो बच्चा है ना वो सब कुछ अपने इन्वायरमेंट से सीखता है। कहाँ से सीखता है जी? इन्वायरमेंट से सीखता है। इसने कहा कि बच्चे का माइंड जो है वो ब्लैक बॉक्स है, यानी उसने नहीं कहा, बिहेवियरिज्म के बारे में कहा जाता है कि वो ये समझते हैं कि बच्चे का जो जहन है वो ब्लैक बॉक्स है, यानी उसके अंदर कुछ भी नहीं है, वो ब्लैंक है, खाली है, ठीक है, इन्वायरमेंट प्रिंट करता है हर चीज़ उसके जहन के ऊपर। तो इसके लिए फिर क्लासिकल कंडीशनिंग और ऑपरेंट कंडीशनिंग यूज़ की गई, ये कहते हैं कि जो बिहेवियर है बच्चे का वो, यानी जो लर्निंग होती है ना वो चेंज इन बिहेवियर है, जिसको देख भी सकते हैं, ऑब्जर्व भी कर सकते हैं। क्लियर हो गए जी? तो ये इनका फोकस ऑब्जर्वेबल बिहेवियर के ऊपर है, बिहेवियरिज्म का। अगली थियरी हम पढ़ने जा रहे हैं टोटली इसके अपोजिट है, ठीक है,
इट बिलीव्स इन टोटल ऑब्जर्वेबल बिहेवियर ऑफ द लर्नर्स। बिहेवियरिस्ट के अकॉर्डिंग जो लर्निंग होती है वो सिर्फ इन्वायरमेंट कराता है, यानी देखें जी स्कूल में जाता है वो एक इन्वायरमेंट है, फैमिली में उसकी अम्मी अब्बू डांट के उसको कोई समझा रहे हैं, कोई रिवार्ड दे के उसको समझा रहे हैं, ठीक है, कोई अप्रिसिएशन दे के वो बच्चा कुछ सीख रहा है, तो सर्दी गर्मी में खाने पीने के एहसास, ये सारी चीज़ें बच्चा अपने माहौल से सीखता है। तो बिहेवियरिज्म कहता है कि बच्चे का लर्निंग वो होती है जो ऑब्ज़र्व की जा सके, ठीक है। ऐसा बिहेवियर मैंने आपको बताया था एटीट्यूड और बिहेवियर का डिफरेंस। एटीट्यूड जो है वो सॉफ्टवेयर होता है हमारे बच्चे का, और बिहेवियर हमारे बच्चे का हार्डवेयर है। यूँ समझ लें सादा अल्फाज में, सॉफ्टवेयर से मुराद ये है कि उसका उसकी फीलिंग थिंकिंग है उसके ब्रेन की, एटीट्यूड में, बिहेवियर उसके एक्शंस को कहा जाता है। तो अकॉर्डिंग टू बिहेवियरिस्ट मॉडल ऑनली फैक्टर दैट इज़ द काज ऑफ लर्निंग इज एनवायरमेंट। वाटसन, पैवलव, स्किनर, थॉर्नडाइक, ये सारे बिहेवियरिस्ट हैं। वाटसन के बारे में आपको बता दिया, थॉर्नडाइक के बारे आप पहले पढ़ चुके हैं, पैवलव ने जो है वो क्लासिकल कंडीशनिंग दी थी कुत्तों पे तजर्बात करके, और स्किनर ने जो है वो ऑपरेंट कंडीशनिंग दी थी जिसने ये आपकी प्रोग्राम लर्निंग इंट्रोड्यूस करवाई थी, इसके बारे में आप जानते हैं। इन्होंने कहा कि लर्निंग क्या है, चेंज इन बिहेवियर है, फोकस ऑन कंडीशनिंग यानी क्लासिकल कंडीशनिंग एंड रिवार्ड एंड पनिशमेंट। प्रोग्राम लर्निंग बिहेवियरिस्ट ने दी थी, जिसको जिसकी आजकल नई शक्ल CAI है। तो इट इज़ लर्निंग विदाउट टीचर एंड बाय द यूज़ ऑफ कंप्यूटर प्रोग्राम। इसमें स्टूडेंट जो है वो एक फ्रेम से दूसरे फ्रेम तक जाने के लिए उसको पहला फ्रेम जो है वो कंप्लीट करना पड़ता था, ये पहले आप पढ़ चुके हैं। अच्छा, दूसरी, इसको हम ब्लैक बॉक्स कहते हैं बिहेवियरिज्म को। दूसरी थ्योरी है कॉग्निटिव मॉडल। आप देखें बिहेवियरिज्म कहता है कि जो बच्चे के बिहेवियर एक्शन के अंदर जो तब्दीली आ रही है बेसिकली वो उसकी लर्निंग हुई है। इसके टोटली अपोजिट जो थ्योरी है कॉग्निटिव मॉडल, यानी बिहेवियरिज्म ने मैंने कहा कि वो कहते हैं कि बच्चे का माइंड ब्लैंक है, ब्लैक बॉक्स है। कॉग्निटिविज्म कहते हैं कि जी नहीं जी गलत है, आप बिल्कुल गलत कर रहे हैं, बच्चे का माइंड ब्लैक बॉक्स नहीं है बल्कि वाइट बॉक्स है। उसके जहन में हर चीज़ मौजूद होती है और वो हर एक इन्फॉर्मेशन को अपने जहन के अंदर जो है वो प्रोसेस करता है। अब पहलों ने कहा कि लर्निंग क्या होती है, चेंज इन बिहेवियर, ठीक है, और कैसे होती है, जैसे ऊपर थ्योरी की डेफिनेशन हमने कहा ना कि लर्निंग होती कैसे है, बच्चा कैसे नॉलेज गेन करता है, कैसे उसको प्रोसेस करता है। तो इन्होंने कहा जी इन्वायरमेंट से होती है और अपने बिहेवियर के ज़रिए वो उसको शो करता है, बिहेवियरिज्म। ये थ्योरी कह रही है कि लर्निंग जो है वो मेंटल प्रोसेसिंग है, मेंटल रैपिंग ऑफ इन्फॉर्मेशन होती है, ठीक है, कॉग्निटिविज्म कह रही है। और जो बच्चा इसे अपने सक्सेस या फेलियर को अपने जहन के ज़रिए से प्रिडिक्ट करता है कि किसी भी काम में मैंने कामयाब होना है तो मुझे क्या करना है, मैंने अगर ये नहीं करूँगा तो मैं फ़ेल हो जाऊँगा, तो ये काम करने के लिए उसका जहन उसको सपोर्ट करता है। और ये कहते हैं कि जहन के अंदर हर एक चीज़ मौजूद होती है, जहन खाली नहीं होता, इसलिए इसको वाइट बॉक्स भी कहा जाता है। लर्निंग इज़ अ मेंटल प्रोसेसिंग ऑफ द नॉलेज, इट फोकस ऑन सक्सेस और फेलियर बाई मेंटल एक्टिविटी। लर्निंग कब होती है, जब मेंटल स्ट्रक्चर के अंदर चेंजेस आते हैं, यानी हम दिमाग हमारा जो है उसको प्रोसेसिंग करता है। तो जीन पे आज एटकिंसन फादर जो है इसके, एटकिंसन है कॉग्निटिव लर्निंग थ्योरी के, एल्ड्रिक नेसर हैं, एंड्रिसन हैं, वीनर हैं, ब्लूम हैं, ये सारे कॉग्निटिविस्ट थे, कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो है या कॉग्निटिव लर्निंग थ्योरी पे फोकस करते हैं। ये लर्निंग को दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एंड्रिसन ने जो है जिसने रिवाइज कॉग्निटिव डोमेन दिया था 2011 में, ब्लूम टैक्सोनॉमी का, वो हम पढ़ेंगे पहले वाला भी रिवाइज भी। इसने लर्निंग को जो कॉग्निटिव लर्निंग है दो कैटेगरीज में डिवाइड किया, एक है प्रोसीजरल और एक है डिक्लेरेटिव। प्रोसीजरल जो डिक्लेरेटिव है इसका काम होता है कि मेमोराइज़ करना किसी स्किल को, यानी किसी चीज़ को सिर्फ मेमोराइज यानी याद करना, ये जो है डिक्लेरेटिव है। जबकि प्रोसीजरल से मुराद इसमें ये है कि ऐसी लर्निंग जिसमें किसी इंफॉर्मेशन को याद करने के साथ साथ उसके अंदर जो है वो क्रिएटिविटी, क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स, ब्रेन एक्टिविटी, ये सारी की सारी चीज़ें आनी चाहिए, यानी उसके अंदर एनालिसिस, सेंसेस, इवेलुएशन ये आनी चाहिए। अब आप में से कोई मुझे बताएगा कि अकॉर्डिंग टू एंडरसन हॉट्स जो है वो कौन सी लर्निंग होगी इसमें, कॉग्निटिव लर्निंग मॉडल में इस अपने नॉलेज को ट्रांसफ़र करें, अप्लाई करें, और जो है लॉट्स कौन सी होगी? जी क्विकली सर, हॉट्स जो प्रोसीजर होगी, डिक्लेरेटिव होगी, लॉट्स होगी, और दूसरी और सर जो प्रोसीजर होगी, यस
अच्छा जी, ये थी जी लर्निंग, कॉग्निटिव लर्निंग थ्योरी। अब मेजर डिफरेंस क्या होगा? बिहेवियरिज्म कहती है कि जेन ब्लैक बॉक्स है, इन्वायरमेंट सोर्स ऑफ लर्निंग है और लर्निंग चेंज इन बिहेवियर है। कॉग्निटिविज्म कहती है कि लर्निंग मेंटल प्रोसेसिंग है, और जो लर्निंग कब होती है, जब बच्चे का जो मेंटल स्ट्रक्चर है उसके अंदर तब्दीलियां लाई जाती हैं, तब्दीली आती है, और इससे बच्चा अपने सक्सेस या फेलियर को प्रिडिक्ट करता है। तीसरा है जी ह्यूमनिस्ट मॉडल। ह्यूमनिस्ट मॉडल कहता है कि जी लर्निंग के लिए सबसे पहले तो आपको ह्यूमंस को ह्यूमन समझना चाहिए, मशीन नहीं समझना चाहिए। उनको फ्रीडम और फ्री विल देनी चाहिए कि वो अपने पेस के मुताबिक, अपनी ज़रूरियात के मुताबिक कोई चीज़ लर्न कर सकें। मैज़लो ने ये थीरी दी थी, इसकी उसने 5 स्टेजेस बताई। उसने कहा कि एक बच्चा जिसके पास ना जूता है, ना कपड़े हैं, ना खाना है, ठीक है, तो वो क्या सीखेगा? वो चोरियाँ ही करेगा, ठीक है। तो उसने क्या लर्निंग की तरफ आना है या तवज्जो करनी है, उसने नहीं करनी। तो पहले तो आप उसकी ये बुनियादी ज़रूरियात पूरी करें। जब ये चीज़ें होंगी तो उसके पास बैठ के पढ़ने के लिए कुछ जगह भी होनी चाहिए, यानी कोई मकान भी होना चाहिए। फिर सबसे पहले जो नीड है वो फिजियोलॉजिकल, फिर उसने कहा सेफ्टी होनी चाहिए, अच्छी सेहत भी उसके पास होनी चाहिए। अच्छा, फिर उसके बाद तीसरे नंबर पे उसने कहा कि उसको वालदैन का और असातिज़ा और दोस्तों की तरफ से अटैचमेंट या अट्रैक्शन भी उसको मिलनी चाहिए, यानी बिलोंगिंग या लव नीड्स जो हैं वो भी उसकी पूरी होनी चाहिए। फिर आके उसने कहा कि वो कुछ लर्न करेगा, सेल्फ इस्टीम पे जाएगा, वो सोचेगा कि मुझे देखें लोग जो है, कौन मेरे से आगे है, कौन मेरे से पीछे है, तो मुझे किसको कम्पीट करना है। सेल्फ इस्टीम, अपनी जो वैल्यू वर्थ है उसको एनालाइज करना सेल्फ इस्टीम कहलाता है। फिर वो लर्निंग करेगा, फिर वो एक ऐसी स्टेज पे आ जाएगा कि अब दोस्त आरीदी बन जाएगा, कि वो अपनी ज़ात से बालातर होकर सोचेगा। तो ये आखिरी स्टेज होती है। तो सेटिस्फाइंग द बेसिक नीड इनसाइड एंड आउटसाइड द क्लासरूम, ये अगर होंगी तो ही बच्चा लर्न करेगा, ठीक है। तो इन्फ्लुएंसिंग द इनर सोर्स ऑफ इंडिविजुअल्स टू अचीव सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, ये सेल्फ एक्चुअलाइजेशन आखिरी स्टेज है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बच्चा फिर अपने अपनी ज़रूरियात को छोड़ के, ठीक है, लोगों की ज़रूरियात को पहले प्रेफरेंस देगा। मैज़लो कॉर्ल रॉजर जो है वो ह्यूमनिज्म से एसोसिएटेड है। उसके बाद एक कंस्ट्रक्शनिज्म। कंस्ट्रक्शनिज्म कहते हैं कि लर्निंग एक एक्टिव प्रोसेस है, कि ये सेल्फ डिस्कवरी का या अपने नॉलेज को खुद कंस्ट्रक्ट करने का, कैसे दूसरों के साथ इंटरेक्शन से। यानी कंस्ट्रक्शनिज्म मॉडल जो है ये कहता है कि लर्निंग सोशलाइजेशन प्रोसेस है, एक एक्टिव प्रोसेस है, ये दूसरे बच्चों के साथ आप ग्रुप वर्क या डिस्कशन से आपकी लर्निंग होती है, ठीक है। नॉलेज इज़ एक्टिवली कंस्ट्रक्टेड रैदर देन पैसिवली एब्जॉर्ब बाय द लर्नर्स। तो ये कहते हैं कि नॉलेज जो पहली दोनों थीरीज हमने पढ़ी हैं तीनों, तो वो जो है वो पैसिव थीरीज हैं, कि आप बच्चा ऑब्जर्वेशन के बाद वो नॉलेज जो है वो ऑब्जॉर्ब करता है। यहाँ पे जो है कंस्ट्रक्शनिज्म कहता है कि नहीं, बच्चे को नॉलेज जो ऑब्जॉर्ब करना चाहिए वो एक्टिवली करना चाहिए। अब कंस्ट्रक्शनिज्म की फर्दर जो है तीन कैटेगरीज हैं। एक है कग्निटिव कंस्ट्रक्शनिज्म, यानी डिस्कवरी लर्निंग जिसे हम बोलते हैं, बच्चा अपने माइंड से चीज़ों को मैनिपुलेट करके अपने नॉलेज को डिस्कवर या कंस्ट्रक्ट करता है। दूसरा सोशल कंस्ट्रक्शनिज्म, ये लिव वेगोस्की ने दी थी। उसने कहा कि जब बच्चा ऐसे बंदे से जिसके पास इल्म या एक्सपीरियंस ज़्यादा है कुछ सीखता है, तो ये जो है वो सोशल लर्निंग है। इसको हम क्या बोलते हैं? सोशल लर्निंग है, यानी इंटरेक्शन से, सोसाइटी, कल्चर, बड़ों से बच्चा जो कुछ सीखता है, तो ये सोशल कंस्ट्रक्शनिज्म है। और तीसरा है रेडिकल कंस्ट्रक्शनिज्म। ग्लेजर फील्ड ने ये कॉन्सेप्ट दिया था कि नॉलेज कंस्ट्रक्ट किया जाता है, परसीव नहीं किया जाता। परसीव, हमने कहा कि एक सेंसेस से आने वाली इंफॉर्मेशन को हम परसेप्शन कहते हैं। उसने कहा कि ग्लेजर फील्ड ने, कि नॉलेज कंस्ट्रक्ट होता है, यानी जो नॉलेज है वो सिर्फ सेंसेस से आने वाली इंफॉर्मेशन पे रिलाई नहीं करेगा, बल्कि आप उसकी उसको प्रैक्टिकली भी अप्लाई करेंगे, ठीक है जी। तो ये इसकी टाइप्स बेशक आप स्किप कर सकते हैं, बट आप ये देखेंगे कि वैगोस्की, जीन पियाजे, इसी तरह जो है ग्लेजर फील्ड, ये एसोसिएटेड हैं किससे? कंस्ट्रक्शनिज्म जो है वो थीरी से, कि लर्निंग दूसरे बच्चों के साथ ग्रुप डिस्कशन से, या जैसे हमने कोऑपरेटिव लर्निंग मेथड पढ़ा था उसके थ्रू होती है। एंड लास्ट वन है कनेक्टिविज्म। ये एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट है लर्निंग का, मॉडर्न डिजिटल। ये जॉर्ज साइमन एंड स्टीफन डाउन ने दिया है। इनके नज़दीक जो आजकल मॉडर्न एरा के मुताबिक
जो लर्निंग होती है वो कब होगी? वो उस वक्त होगी जब आप बच्चे की क्लास को इक्विप कर देंगे मॉडर्न लर्निंग जो रिसोर्सेज हैं उनके साथ, गूगल, इंटरनेट, क्लास ब्लॉग, ये सारी चीज़ें जब आप बच्चे को क्लास के अंदर दे देते हैं तो ये जो है वो कनेक्टिविज्म कहलाती है। यानी आप जो है मॉडर्न कॉन्सेप्ट लर्निंग कनेक्टेड टू ईच अदर बाय टेक्नोलॉजी एंड कंस्ट्रक्ट लर्निंग, कनेक्शनिज्म का हमने जो है वो कॉन्सेप्ट पढ़ा था, कनेक्टिविज्म। तो लर्नर कनेक्टेड टू ईच अदर बाय टेक्नोलॉजी एंड कंस्ट्रक्ट लर्निंग कनेक्टेड कनेक्टिंग क्लासरूम विल विद इंटरनेट रिसोर्सेज एंड मेकिंग स्टूडेंट एबल टू सर्च एंड फाइंड द सोल्यूशन ऑफ देयर प्रॉब्लम्स एट देयर ओन। कनेक्टेड क्लासरूम इज़ वन ऑफ इट्स एस्पेक्ट, इट इज़ आल्सो कॉल्ड अल्टरनेटिव लर्निंग मॉडल। इसको अल्टरनेटिव लर्निंग मॉडल भी कहा जाता है। ठीक है जी, ये रीसेंट थ्योरी, ये हमने कल परसों भी इस पर काफ़ी डिबेट किया, डिस्कशन किया। ये हमारी थी जी लर्निंग मॉडल्स, जो प्राइमरी लर्निंग, कुछ और भी हैं जो डेफिनेशन में आ सकते हैं इसमें, डायरेक्टिव मॉडल, तो ऐसी लर्निंग जो टीचर की डायरेक्शन में हो रही हो उसको डायरेक्टिंग मॉडल कहा जाता है, यानी जिसमें जिसमें बच्चा पैसिव होगा। उसके बाद है कोचिंग मॉडल। कोचिंग मॉडल में टीचर जो है डायरेक्शन देने के साथ साथ जो लर्निंग बच्चे कर रहे हैं उसके अंदर खुद भी साथ भी इन्वॉल्व होगा, बच्चों को भी इन्वॉल्व करेगा और ख़ुद भी इन्वॉल्व होगा। यानी डायरेक्शन देने के साथ साथ वो बच्चों के प्रॉब्लम्स को एड्रेस कर रहा होगा, उनको करके किसी हद तक दिखा रहा होगा, ये कोचिंग मॉडल। डायरेक्टिव में टीचर सिर्फ डायरेक्शन देगा, सिर्फ लेक्चर देगा। कोचिंग के अंदर वो डायरेक्शन के साथ साथ उनको गाइडेंस, कोलैबोरेशन या हेल्प भी प्रोवाइड करेगा। ठीक है, उसके बाद है कोलैबोरेटिव। अब कोलैबोरेटिव में तमाम तर जो काम है वो जो बच्चे कर रहे होंगे, ये आप समझ लें कि जो आपके ऊपर हमने बात की है कंस्ट्रक्शनिज्म, उसी के अंदर भी ये आ सकती है। कोऑपरेटिव लर्निंग अप्रोच। अब कोऑपरेटिव में हमने बात की थी, इसको हमने डिटेल में पहले पढ़ चुके हैं, इस पे आई थिंक मुझे बात करने की ज़रूरत नहीं है, कि बच्चे जो है आपस में मिलजुल के किसी भी टॉपिक के ऊपर अपना नॉलेज शेयर करते हैं और फिर बाकी क्लास के साथ उसको शेयर करते हैं। कोलैबोरेटिव क्या होती है, इसमें डिफरेंस क्या होगा? टीचिंग इन द क्लास रूम एनी काइंड ऑफ वर्क दैट इन्वॉल्व टू आर मोर स्टूडेंट। कोई भी ऐसा टास्क जिसमें दो या दो से ज़्यादा बच्चे इन्वॉल्व होते हैं वो कहलाता है कोलैबोरेशन। ठीक है, और कोऑपरेशन, मैंने इसका डिफरेंस बताया था कि कोलैबोरेशन में बेसिकली टास्क रिलेटेड होते हैं, मिलते जुलते टास्क होते हैं, बट हर एक का टास्क जो है वो अलग हो सकता है, हर एक बच्चे का प्रॉब्लम अलग हो सकता है, बाकी बच्चे उसको जो है वो सपोर्ट कर रहे होंगे, बट कोऑपरेटिव में सारे बच्चों का टास्क सेम ही होता है। ठीक है, उसके बाद इंटीग्रेटिव, जिसके अंदर मुख्तलिफ हम लर्निंग मॉडल या थीरीज़ को इकट्ठा कर देते हैं उसको हम इंटीग्रेटिव लर्निंग मॉडल कहते हैं। होलिस्टिक लर्निंग, ऐसी लर्निंग जिसमें बच्चे के हर तरह की लर्निंग के ऊपर फोकस किया जा रहा होता है, बच्चे को सोशली, इमोशनली, मॉरली, एथिकली, ठीक है, कग्निटिवली, हर हवाले से हम बच्चे की डिवेलपमेंट, फिज़िकल डिवेलपमेंट भी उसकी फोकस कर रहे होते हैं, तो इसको हम होलिस्टिक लर्निंग कहते हैं। अब एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पाकिस्तान के अंदर कौन से ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है टीचर ट्रेनिंग के लिए अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। जब हम कॉलेज और यूनिवर्सिटी के टीचर्स की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि NAHE, नही, नेशनल एकेडमी फॉर हायर एजुकेशन। ये हायर एजुकेशन जो है हमारा डिपार्टमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के टीचर की ट्रेनिंग करा रहा है। इसी तरह जो कायद पंजाब है, कल भी मैंने आपको बताया था, वो फिर हमारे स्कूल लेवल पे जो टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम है वो कंडक्ट करता है। एक इदारा है NECTE, नेशनल एक्रेडिटेशन काउंसिल फॉर टीचर एजुकेशन, 2006 में बना था। ये जो टीचर एजुकेशन के प्रोग्राम है ना, BEd, MEd, MA एजुकेशन, MPhil एजुकेशन, तो इन प्रोग्राम्स के लिए, इन प्रोग्राम्स की असेसमेंट करता है कि ये प्रोग्राम CT, PTC जैसे थे पहले, तो इनको असेस करता है कि इसके अंदर क्या तब्दीली अब लानी चाहिए। तो इन प्रोग्राम्स की असेसमेंट के लिए, टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम की असेसमेंट के लिए NECTE काम कर रहे हैं और टीचर ट्रेनिंग के लिए ना ही काम कर रहे हैं, नेशनल एकेडमी फॉर हायर एजुकेशन। और ओवरऑल जो हायर एजुकेशन डेवलपमेंट के लिए फिर हायर एजुकेशन कमीशन HEC जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। उसके बाद इम्पोर्टेंट टॉपिक है फीडबैक इन टीचिंग एंड लर्निंग। वाट इज़ मीन बाई फीडबैक? फीडबैक क्या होता है जी? फीडबैक कहते हैं रिस्पॉन्स को। आपको मैंने कोई टास्क दिया, जैसे मैं आपसे सवाल पूछता हूँ तो उस पर बाद अवकात मैं वेल डन कह देता हूँ, बाद अवकात मैं कहता हूँ इसका मतलब ये नहीं, ये है।
इसको फीडबैक कहा जाता है। फीडबैक कहते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन एक रेस्पॉन्स में टीचर प्रोवाइड करता है स्टूडेंट के रेस्पॉन्स में, ये हम क्लास में इंस्ट्रक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से फीडबैक की बात कर रहे हैं। बाकी इसको जनरल व्यू में अगर इसको हम देखें, फीडबैक क्या होता है, तो किसी भी टास्क की परफॉर्मेंस के अबाउट जो आपके पॉइंट ऑफ व्यूज़ होते हैं उसको फीडबैक कहा जाता है। कोई फैसिलिटी आपको दी गई है तो उस पर आपसे फीडबैक लिया जाता है, तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू लिया जाता है कि वो जो फैसिलिटी थी वो आपने उसको किस कदर जो है अच्छा या बुरा समझा, ठीक है। लेकिन क्लास में जब हम बात करते हैं तो एक टीचर एक बच्चे की परफॉर्मेंस पे, एक बच्चे के रिस्पॉन्स पे, एक्शंस पे जो इन्फॉर्मेशन उसको प्रोवाइड करता है उसको फीडबैक कहा जाता है। इसकी तीन टाइप्स होती हैं, एप्रिसिएशन, वेल डन, आपने बहुत अच्छा किया, तो रिकॉग्नाइज एंड रिवार्डिंग द सम वंस वर्क, ये एप्रिसिएशन कहलाता है। कोचिंग, कोचिंग में ये होता है कि हम जो है देख रहे होते हैं कि यहाँ पे बच्चे को इशू है, आप बच्चे का होमवर्क चेक करते हैं तो उस पर लिखते हैं कि साफ़ सुथरा करके लिखें, आपके स्पेलिंग में बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स हैं तो स्पेलिंग पे अपना फोकस करें, स्पेलिंग बेहतर करें, लिखाई को बेहतर करें, आपका सारा गलत लिखा हुआ है, आपने बहुत अच्छा लिखा है, इसमें ये मिसाल भी आप शामिल। अब ये आप बच्चे के होमवर्क या क्लास वर्क पे ऊपर जो कमेंट्स दे रहे होते हैं ये भी फीडबैक ही होता है। तो अब ये जो आपने पहले वेल डन लिखा, 2 स्टार 3 स्टार 5 स्टार बना दिए उसके वर्क पे, ये बेसिकली अप्रिशिएट कर रहे हैं उस बच्चे को, ठीक है, या उसकी चीक्स के ऊपर, गाल्स के ऊपर जो है वो आप गाल्स पे वो बना रहे होते हैं, माथे पे बना रहे हैं, फोरहेड पे उसके कोई स्टार या इस तरह के बना रहे हैं, कोई साइंस वगैरह अप्रिसिएशन के लिए हाथों पे बना रहे हो, वो भी है फीडबैक ही होता है कि आपने बहुत अच्छा किया। कोचिंग, अब कोचिंग में क्या होगा कि आप बच्चे की होमवर्क पे, असाइनमेंट नोटबुक पे या क्लास में उसके वर्बल रिस्पॉन्स पे आप उसको कह रहे होते हैं कि नहीं बेटा इसको ऐसे नहीं ऐसे करें, ये ऐसे ठीक है, आपने जो बताया उसमें ये अमेंडमेंट कर लें, ये होती है कोचिंग। हेल्पिंग सम वन टू एक्सपेंड देयर नॉलेज, स्किल्स एंड कैपेबिलिटीज़, ठीक है जी। उसके बाद है एवेलुएशन, एवेलुएशन में हम जो है फीडबैक में चेक करते हैं यस या नो कहते हैं हम, ठीक है या गलत है, क्वालिटी चेक करते हैं, ठीक है जी। असेसिंग समवन अगेंस्ट अ सेट ऑफ स्टैंडर्ड, अलाइनिंग एक्सपेक्टेशन एंड इन्फॉर्मेशन, डिसीजन मेकिंग के यूज। अब इसके फ़वाद क्या होते हैं, एक तो बच्चे को रिफ्लेक्शन मिल जाती है, टीचर को रिफ्लेक्शन मिल जाती है कि उसके बच्चों को, उसने बच्चों को किस तरह से बताना या गाइड करना है, बच्चा फिर जो है उसको अपने वीक या स्ट्रॉन्ग एरियाज की आइडेंटिफिकेशन हो जाती है, बच्चा फिर सेल्फ एनालिसिस के लिए इनकरेज होता है, इससे जो बच्चा जिसको अप्रिसिएशन मिलती है वो अपने काम को कंटिन्यू रखता है, मज़ीद बेहतर करने की कोशिश करता है, और ये बच्चे को इस काबिल बनाता है कि वो टीचर के मेथड को फॉलो करते हुए अपने काम को खुद भी इवेलुएट कर सके। अच्छा जी, उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट शॉर्ट सा टॉपिक है, टॉपिक लॉन्ग सा है बट इसमें से जो करना है सिर्फ आपने वही करना है, बाकी फ़िलहाल करने की ज़रूरत नहीं है। 2016 के अंदर पाकिस्तान में 7 स्टैंडर्ड्स बनाए गए। स्टैंडर्ड किसको कहते हैं पहले तो ये देख लें, सेट ऑफ गाइडलाइन क्राइटेरिया या बेंच मार्क दैट सर्व एज अ रेफरेंस पॉइंट फॉर इवेलुएटिंग एंड असेसिंग स्टूडेंट परफॉर्मेंस, या यहाँ पे स्टूडेंट की बात हुई है, किसी भी परफॉर्मेंस को आप असेस करने के लिए उसके लिए पहले हम जो स्टैंडर्ड्स बना लेते हैं ना उनको हम या बेंच मार्क सेट कर लेते हैं उनको हम बेंच मार्क्स को या गाइड्स को हम स्टैंडर्ड्स कहते हैं। तो पाकिस्तान में जो एजुकेशन डिपार्टमेंट के लिए, स्टूडेंट के लिए, टीचिंग लर्निंग के लिए 7 स्टैंडर्ड्स बनाए गए 2016 इस्लामाबाद में, इंटर प्रोविंशियल एजुकेशनल मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस जो कि 10 से 11 फरवरी 2016 को मुनक़िद हुई थी, उसमें ये बनाए गए। नेशनल एक्शन प्लान इख्तियार किया गया था 2013 में, उसकी रोशनी में उस वक़्त के जो वफाकी वज़ीर तलीम थे इंजीनियर बलीगुर रहमान जो आजकल आपके गवर्नर पंजाब हैं, तो इन्होंने जो इनकी सरबराही में SDG 4 की अचीवमेंट और हमारा जो Article 25A है और हमारा जो विजन 2025 है, ये तीनों हम आगे जा के पढ़ेंगे, SDG 4 को भी, विजन 2025 हमारा क्या है, और इसी तरह जो है ये हमारा Article 25A, इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए हम फिर देखेंगे। तो अब आपने तो याद रखना है MNSQE स्टैंड्स फॉर मिनिमम नेशनल स्टैंडर्ड फॉर क्वालिटी एजुकेशन। अच्छा, ये कब बनाए गए थे, जो मैं बता रहा हूँ सिर्फ यही याद करना है, 2016 में किसकी सरबराही में, इंजीनियर बलीगुर रहमान वफाकी वज़ीर तलीम, किस कॉन्फ्रेंस में, इंटर प्रोविंशियल एजुकेशनल मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस में,
कितने स्टैंडर्ड्स डिज़ाइन किए गए, 7 स्टैंडर्ड्स डिज़ाइन किए गए। मेजर फोकस इसका विजन 2025 और SDG 4 था, वो 7 स्टैंडर्ड्स कौन कौन से हैं। सबसे पहले बच्चा हमारे पास होता है, हमने ये देखना है कि हमारे बच्चे की लर्निंग किस तरह से होनी चाहिए, तो स्टैंडर्ड फॉर लर्नर्स है। फिर उसके लिए जो करिकुलम बनाया जाएगा उसकी उसका स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, फिर उस करिकुलम यानी करिकुलम बेसिकली हमने पढ़ेंगे अगले चैप्टर में इंशाल्लाह, इसे जो थर्ड चैप्टर होगा हमारा उसमें करिकुलम पढ़ेंगे। उसमें बुक्स और करिकुलम में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो मैं वहाँ जाके आपको बताऊँगा। तो करिकुलम क्या होगा, करिकुलम के अंदर क्या चीज़ें आती हैं, ऑब्जेक्टिव आते हैं, बुक्स आती हैं, टीचिंग मेथड्स आते हैं, असेसमेंट मेथड्स आते हैं, ठीक है जी। तो करिकुलम किस तरह का होना चाहिए, बुक्स लर्निंग मटेरियल किस तरह की होनी चाहिए, उनके क्या स्टैंडर्ड होने चाहिए, टीचर के स्टैंडर्ड क्या होने चाहिए, असेसमेंट किस तरह से की जानी चाहिए, छोटे बच्चे जो हमारी ईसी एजुकेशन है अर्ली लर्निंग डेवलपमेंट स्टैंडर्ड उनके लिए कौन से होने चाहिए, और ओवरऑल एक स्कूल इन्वायरमेंट के लिए, स्कूल के इन्वायरमेंट को बेहतर करने के लिए कौन कौन से स्टैंडर्ड होने चाहिए। तो भाई आपने इसी एक ही स्लाइड को याद करना है बस, बाकियों को स्किप कर दें, ठीक है जी। बाकी स्लाइड्स को आप लोग क्या कर दें जी, स्किप कर दें। ये इंटरव्यू का क्वेश्चन है, ये वहाँ पे फिर हम इंशाल्लाह ताला डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्वालिटी एजुकेशन और स्टैंडर्ड ये क्या होते हैं, अगर कोई वैसे देखना चाहे तो हैं आसान, आप एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा, लेकिन फ़िलहाल इनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। मैं भी स्किप कर रहा हूँ, ये एक स्लाइड है जिसके ऊपर लिखा हुआ है मिनिमम नेशनल स्टैंडर्ड फॉर टीचर एजुकेशन। तो हमारे जो 10 जो है वो स्टैंडर्ड्स हैं टीचर एजुकेशन के लिए, ये आप देख लें कि ये कौन से होते हैं। इनको भी खैर हमने आगे जाके हिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में डिटेल से पढ़ना है, एक नज़र आपने इनको देख लेना है। ये 10 स्टैंडर्ड हैं, स्टैंडर्ड नंबर 1 है सब्जेक्ट मैटर नॉलेज, स्टैंडर्ड नंबर 2 ह्यूमन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, स्टैंडर्ड नंबर 3 जो है वो नॉलेज ऑफ इस्लामिक एंड एथिकल वैल्यूज, स्टैंडर्ड नंबर 4 इंस्ट्रक्शनल प्लानिंग एंड स्ट्रेटजीज, 5 असेसमेंट, 6 लर्निंग एनवायरनमेंट, 7 इफेक्टिव कम्युनिकेशन एंड यूज़ ऑफ इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, 8 कोलैबोरेशन एंड पार्टनरशिप, 9 कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट एंड कोड ऑफ कंडक्ट, 10 टीचिंग ऑफ इंग्लिश एज सेकेंड लैंग्वेज एंड इंग्लिश एज फॉरन लैंग्वेज। तो इसकी फर्दर 3 कैटेगरीज होती हैं नॉलेज यानी कग्निटिव इफेक्टिव और साइकोमोटर डोमेन के हवाले से, ये मैं आपको बाद में डिटेल में पढ़ाऊँगा, फिलहाल इसको भी बेशक आप स्किप कर दें, कोई इशू नहीं है। आपने इस पहली स्लाइड को सिर्फ देखना है, ये बाकी इंटरव्यू से मुताल्लिक कुछ क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट, तो जो पूछे गए हैं पिछले इंटरव्यूज़ में, इसलिए मैंने इसको ऐड किया हुआ है बुक के अंदर। तो बाकी जो है वो स्टैंडर्ड्स को आप छोड़ दें जी। अब उसके बाद हमारा जो सेकेंड लास्ट टॉपिक है, दो हमारे टॉपिक्स रह गए हैं, थिंकिंग एंड इट्स टाइप्स। थिंकिंग हमारे माइंड को यूज़ करना और जो हमारी थाट्स या आइडियाज़ जो है उनको प्रोड्यूस करना, इंफॉर्मेशन को जनरेट करना, इसको हम थिंकिंग कहते हैं। द एक्शन ऑफ यूजिंग वंस माइंड टू प्रोड्यूस थॉट्स आर द एबिलिटी टू प्रोसेस इंफॉर्मेशन एंड होल्ड अटेंशन, स्टोर एंड रिट्रीव मेमोरीज एंड सेलेक्ट अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्सेज एंड एक्शन। जी नहीं, बुक में नहीं है, आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये नोट्स में है, उस वहाँ से आप देख लेंगे, नोट्स में ये सारी टाइप्स हैं थिंकिंग की, ठीक है जी। अब थिंकिंग क्या है, माइंड को यूज़ करते हुए थॉट्स को प्रोड्यूस करना, या जो इंफॉर्मेशन हमारे पास आती है उसको हम अपने माइंड में प्रोसेस करते हैं, अपने माइंड में जो है उसको मेमोराइज करते हैं, रिटेन रखते हैं, और ज़रूरत पड़ने पर हम उसको बाहर निकालते हैं। ये जो उसने मिलर ने थ्योरी दी थी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग थ्योरी, उसके भी 3 कंपोनेंट्स थे, इनकोडिंग, मेमोराइजेशन एंड रिट्रीवल या डीकोडिंग। तो ये वही वाली डेफिनेशन है यहाँ पे, एबिलिटी टू प्रोसेस इंफॉर्मेशन होल्ड एंड रिट्रीव मेमोरीज, ये जो है वो क्या कहलाता है, थिंकिंग कहलाती है। थिंकिंग जो है इट हेल्प्स अस टू डिफाइन, ऑर्गेनाइज, प्लान, लर्न, रिफ्लेक्ट एंड क्रिएट। ये हमारे हमें और आइडियाज़ को या किसी प्रोसेस को डिफ़ाइन करने और अपनी आइडियाज़ को एक तरतीब देने, प्लान करने, कुछ लर्न करने, रिफ्लेक्ट करने और न्यू आइडियाज़ क्रिएट करने में हेल्प करती है। अब इसकी टाइप्स हम देखते हैं, बहुत ही आसान है इसकी टाइप्स। कन्वर्जेंट थिंकिंग, कन्वर्ज करना क्या मतलब होता है जी इंग्लिश में, कन्वर्जिंग, कन्वर्जेंट क्या किसको बोलते हैं जी? Anyone, एक पॉइंट पे आ जाना सर, एक नुक्ते पे आ जाना। डाइवर्जेंट क्या होता है सर? मल्टीपल, अलग अलग नुक्ते पे चले जाना सर। लाओ ठीक है, हेलो के
सर एक से ज्यादा। जी जी बोलिए। कन्वर्जेंट थिंकिंग की बात कर रहे थे जी। कन्वर्जेंट थिंकिंग को कहते हैं कि जब आप किसी भी प्रॉब्लम का सलूशन ढूंढते हैं और एक एक प्रॉब्लम जिसके एक से ज़्यादा सलूशन भी मौजूद हो सकते हैं बट आप एक ही प्रॉब्लम उसका बता रहे होते हैं, ऐसी थिंकिंग जिसमें आप एक नुक्ते से मुख्तलिफ सिम्टम्स में ऐसी थिंकिंग जिसमें आपका फोकस जो है किसके ऊपर हो, एक ही पॉइंट के ऊपर होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, कन्वर्जेंट थिंकिंग बोलते हैं। ये लॉजिक बेस्ड होती है, इसको हम क्रिटिकल, वर्टिकल, एनालिटिकल या लीनियर थिंकिंग, ये सारे इसके नाम हैं। यानी हमारी जितनी भी क्रिटिकल थिंकिंग होती है, तनकीद कर रहे होते हैं ना हम, तो एक नुक्ते के ऊपर कर रहे हैं, अच्छा ये है तो ऐसे क्यों है। इस तरह वर्टिकल थिंकिंग है, एनालिटिकल थिंकिंग है। वर्टिकल भी हम एक स्ट्रेट लाइन में चल रहे होते हैं, ठीक है, एनालिटिकल भी हो सकती है, एनालिसिस करते हैं इसके अंदर हम, और लीनियर भी इसको बोलते हैं। कन्वर्जेंट थिंकिंग जो है इज़ अ टर्म, ये गुलफोर्ड ने ये टर्म इंट्रोड्यूस करवाई थी, इसी ने ही दूसरी टर्म जो है वो डाइवर्जेंट थिंकिंग भी इंट्रोड्यूस करवाई थी। एबिलिटी टू गिव द वन करेक्ट आंसर, एबिलिटी इट इज़ इट जनरली मीन्स द एबिलिटी टू गिव द करेक्ट आंसर टू स्टैंडर्ड क्वेश्चन दैट डू नॉट रिक्वायर्ड सिग्निफिकेंट क्रिएटिविटी। फॉर इंस्टेंस इन मोस्ट टास्क इन स्कूल एंड ऑन स्टैंडर्डाइज मल्टीपल चॉइस टेस्ट फॉर इंटेलिजेंस, कन्वर्जेंट थिंकिंग इज़ अ प्रोसेस ऑफ कमिंग अप विद द बेस्ट आंसर टू अ क्वेश्चन यूजिंग मेमरी रिसोर्सेज अराउंड अस आर लॉजिक। यानी बेस्ट पॉसिबल आंसर, यानी एक ही जवाब के ऊपर हम जब आ रहे होते हैं कि नुक्ते के ऊपर, तो इस तरह की थिंकिंग को हम कन्वर्जेंट थिंकिंग बोलते हैं। और जब हम किसी भी प्रॉब्लम के मल्टीपल जो है वो सलूशन निकाल रहे होते हैं एक से ज़्यादा, तो उसको हम डाइवर्जेंट थिंकिंग बोलते हैं। इसमें हम इमेजिनेशन को यूज़ करते हैं, उसमें लॉजिक को, इसके अंदर हम इमेजिनेशन को यूज़ करते हैं। इसका दूसरा नाम क्रिएटिव या हॉरिजॉन्टल थिंकिंग भी है। डाइवर्जेंट थिंकिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम एक से ज़्यादा पॉसिबल सलूशन जो है वो फाइंड आउट करते हैं। इट इन्वॉल्व्स कमिंग अप टू सलूशन पाथ फॉरवर्ड आर न्यू आइडियाज़ व्हेन देयर इज़ नो सिंगल करेक्ट आंसर इज़ अवेलेबल। जब आपको एक से ज़्यादा जो है मुख्तलिफ वे से आंसर करना होता है, तो आप डाइवर्जेंट थिंकिंग यूज़ करते हैं। अब जो है उसके बाद है लेटरल थिंकिंग, ऐसी थिंकिंग जिसमें आप कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट दोनों तरह को यूज़ कर रहे होते हैं, तो इसको हम लेटरल थिंकिंग कहते हैं। इसको कहते हैं थिंकिंग आउटसाइड द बॉक्स, इसका नाम भी, दूसरा नाम क्या है, थिंकिंग आउटसाइड द बॉक्स। लेटरल थिंकिंग क्या होती है, इसमें आप जो है दोनों मेथड यूज़ करते हैं, इनडायरेक्ट और क्रिएटिव अप्रोच, ठीक है। यानी लॉजिक बेस्ड भी और आप जो है इमेजिनेशन बेस्ड इंफॉर्मेशन भी आप यूज़ करते हैं। इज अ सॉल्व प्रॉब्लम सॉल्विंग थ्रू एन इनडायरेक्ट एंड क्रिएटिव अप्रोच यूजिंग रीजनिंग दैट इज़ नॉट इमीडिएटली ऑब्वियस एंड इन्वॉल्विंग आइडियाज़ दैट मे नॉट बी ऑब्टेन बाय यूजिंग ओनली ट्रेडिशनल स्टेप बाय स्टेप लॉजिक। उसके बाद है क्रिटिकल थिंकिंग, इसमें हम किसी भी चीज़ को क्रिटिकली एनालाइज जब करते हैं जजमेंट के लिए। क्रिटिकल थिंकिंग कब यूज़ की जाती है, जजमेंटल प्रोसीजर है इसके, जजमेंटल प्रोसीजर है जिसमें आप किसी भी चीज़ की वर्थ या क्वालिटी को जज करने के लिए, एनालिसिस के लिए जो थिंकिंग आप करते हैं उसको हम क्रिटिकल थिंकिंग कहते हैं। इसकी तीन टाइप्स होती हैं, इंडक्शन, डिडक्शन या अबडक्शन। इंडक्शन कहते हैं जब आप जो है कंक्लूजन ड्रा करते हैं एग्जाम्पल से, जनरल की तरफ, जनरल रूल्स की तरफ जाते हैं, और जब जनरल रूल से आप जो है वो एग्जांपल्स की तरफ आते हैं तो इसको हम डिडक्शन कहते हैं। और इंडक्शन जो है ये ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर आप इंडक्शन या डिडक्शन दोनों को यूज़ करके किसी प्रॉब्लम का सलूशन दे रहे होते हैं, ठीक है। जब आप सिर्फ एग्जाम्पल को यूज़ करके जनरल बात कर रहे होंगे तो ये क्या कहलाएगी, इंडक्शन। और जब आप जो है वो जनरल रूल को समझते हुए कि कोई एग्जाम्पल दे रहे होंगे अपनी थिंकिंग को यूज़ करके, तो ये डिडक्शन। और आप जब दोनों को साइमल्टेनियसली यूज़ कर रहे होंगे तो ये अबडक्शन कहलाती है। उसके बाद है क्रिएटिव थिंकिंग, क्रिएटिव थिंकिंग में आप जो है अनयूजुअल, अनकन्वेंशनल और न्यू आइडियाज़ जनरेट कर रहे होते हैं अपनी थिंकिंग प्रोसेस के ज़रिए, इसको हम क्रिएटिव थिंकिंग कहते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं जी, क्रिएटिव थिंकिंग बोलते हैं। इसको, इसका दूसरा नाम लेटरल थिंकिंग है, स्लाइड शो, इसका दूसरा नाम जो है वो लेटरल थिंकिंग भी है। आप रीजॉइन कर लें, नोवेल्टी भी कहते हैं। हाँ, नोवेल्टी जैसे कल हमने पढ़ा था, नोवेल्टी भी कहते हैं।
नॉवल थिंकिंग अभी आप बोल सकते हैं, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, जब आप किसी किसी थी किसी बात से जब मेन खुलासा एक्सट्रैक्ट करते हैं अपनी थिंकिंग के ज़रिए, उसको हम एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कहते हैं। एनालिटिकल थिंकिंग हम पहले पढ़ चुके हैं, उसके बाद एप्लीकेशन थिंकिंग। एप्लीकेशन थिंकिंग से मुराद ये है कि एक जगह का नॉलेज जब आप दूसरी जगह की सिमिलर सिचुएशन में आप यूज़ करते हैं, अपने माइंड को अपनी थिंकिंग को यूज़ करते हुए, तो ये आपकी एप्लीकेशन थिंकिंग कहलाती है। एंड लास्ट जो टाइप है थिंकिंग की वो है कंप्यूटेशनल थिंकिंग। कंप्यूटेशनल थिंकिंग से मुराद ये जो हम मैथमेटिक्स के अंदर जो हिसाब किताब के लिए जो आप थिंकिंग यूज़ करते हैं प्रॉब्लम सॉल्यूशन के लिए, जो हमारे लॉजिक बेस या मैथमेटिकल ऑपरेशंस हम करते हैं, जमा तफरीक ज़रब चीज़ों को साइज़ वेट वॉल्यूम की बेस पे आपस में उसको उसकी सिमिलैरिटी या डिफरेंसेस देखना, तो ये कंप्यूटेशनल थिंकिंग कहलाती है। अच्छा जी, बुक में तो ये उसके टॉपिक नहीं मिल रहा, बुक में है ये, जी बुक में ये टॉपिक? नहीं, ये नोट्स मैंने भेजे हैं, नोट्स में देख लें, नोट्स में होंगे। अच्छा, अगर ये ये कुछ नोट्स कहाँ से मिलेगा सर? सबको मिलेगा? नोट्स मैंने आप सबको भेजे हुए हैं, अगर किसी को नहीं मिले तो ग्रुप सर्च करें, मुझे इनबॉक्स करने की ज़रूरत नहीं है। ये बात मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ कि मैंने नोट्स गालबन 3 दफ़ा भेजे हैं, तो जो ग्रुप है उसको यकीनन आप लोग, कुछ लोग, सबकी मैं नहीं कह रहा बात, कुछ लोग नहीं रीड करते और मुझे इनबॉक्स करते हैं कि सर फलां चीज़ हमें नहीं मिली, तो भाई आप ग्रुप काइंडली देखें, उसमें सब कुछ डाटा अवेलेबल है। अब वो कहते हैं सर आपने किस डेट को भेजी थी, हमें डेट बता दें, ताकि तो मैं आगे से जवाब देता हूँ कि ये आपका काम है, आप खुद सर्च करें, अगर मैं डेट बता दूँ तो मैं आपको इंडिविजुअली भेज ना दूँ। अब यकीनन ये कुछ स्टूडेंट को मेरी ये बात बुरी लगती होगी, लेकिन मुझे ये बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि मैं थक जाता हूँ एक चीज़ को 50, 60 या 70 लोगों को बार बार भेज के। ठीक है जी, इंतहाई माजरत के साथ, अगर ग्रुप में चीज़ नहीं होगी तो मैं माजरत भी करूँगा, मैं इंडिविजुअली भी भेजूँगा। आमना नाज को शायद मैंने ना भेजी हो, बाकी जो भी न्यू स्टूडेंट बाद में जिन्होंने लेट ज्वाइन किया वो अपना इनबॉक्स चेक करेंगे, उनको उनके इनबॉक्स भी मिल जाएगी। जिन्होंने स्टार्ट से सेशन ज्वाइन किया है तो उनको ग्रुप चैट में ये पूरे चैप्टर के नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है, वो आप वहाँ से डाउनलोड करें। ये कुछ टर्म्स हैं, टीचिंग लर्निंग इंस्ट्रक्शन इंडॉक्ट्रिनेशन कंडीशनिंग एंड ट्रेनिंग, क्या डिफरेंस होता है ये मैंने आपको टीचिंग लर्निंग और इंस्ट्रक्शन डिटेल में नहीं बतानी, क्योंकि हम इसको बहुत तफसील के साथ अब तक पढ़ चुके हैं। टीचिंग कहते हैं एक ऐसा प्रोसेस जिसमें नॉलेज जो है एक शख्स से दूसरे शख्स में ट्रांसफ़र होता है, प्रोसेस ऑफ ट्रांसफ़र ऑफ नॉलेज या प्रोसेस ऑफ इम्पॉर्टिंग नॉलेज फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन, ठीक है। अच्छा, लर्निंग क्या होती है? चेंज इन बिहेवियर एज अ रिजल्ट ऑफ टीचिंग आर एक्सपीरियंसेस, ये लर्निंग हमने पढ़ चुके हैं इसको भी डिटेल में। अब इंस्ट्रक्शन क्या होती है? एक टीचिंग के दौरान जो टीचर जो डायरेक्शन दे रहा होता है उनको हम इंस्ट्रक्शन कहते हैं, ये नैरोअर देन टीचिंग होती है, यानी एक टास्क, एक स्पेसिफिक टास्क के लिए जो एक टीचर डायरेक्शन देता है वो इंस्ट्रक्शन कहलाती हैं, और एक पूरे टॉपिक को कवर करने के लिए पूरे लेक्चर के दौरान जो वो जो कुछ वो करा रहा होता है वो उसकी टीचिंग कहलाती है नॉलेज ट्रांसफ़र के लिए, ठीक है जी। इंस्ट्रक्शन जो है डायरेक्शन और ऑर्डर जो है वो इसको हम इंस्ट्रक्शन कहते हैं। ये किसी एक स्पेसिफिक टास्क के लिए जो इंफॉर्मेशन टीचर देता है वो उनको क्या कहते हैं? इंस्ट्रक्शन कहते हैं। बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस मिलके एक टीचिंग बन जाती है। अच्छा, अब उसके बाद है इंडॉक्ट्रिनेशन। इंडॉक्ट्रिनेशन एक ऐसी तरह की हमारी समझ लें कि बिलीव सिस्टम को बोलते हैं वैसे इंडॉक्ट्रिनेशन, किसी चीज़ को बग़ैर लॉजिक के, बग़ैर रीजनिंग या जजमेंट के एज इट इज़ जो है यकीन कर लेना, इसको इंडॉक्ट्रिनेशन कहते हैं। ठीक है जी, हमने जन्नत जहन्नम नहीं देखी, ठीक है, हमारे पास उसकी जो बज़ाहिर अल्लाह ताला ने इसमें दुनिया के अंदर बहुत सारी लॉजिक्स छुपा के रखी हुई हैं जो हमें नज़र आती भी हैं अगर हम देखना चाहें, ठीक है, और जो नहीं देखना चाहता यकीनन उसको नज़र नहीं आती, बट बज़ाहिर एक चीज़ की सामने नज़र आ रही है जी कि नमाज़ हम पढ़ रहे हैं, तो अब देखें कि क्यों पढ़ रहे हैं जी, हमें अल्लाह ताला का हुक्म है, हमने जो है वो कब्र नहीं देखी, कब्र के सवालात का नहीं पता, बट हमारा यकीन है कि कब्र में ये सवाल होने हैं, आखरत में ये सवाल होने हैं, ऐसे ऐसे पुल सरात होगी, ऐसे जन्नत है, ऐसे जहन्नम है, और ऐसे इंशाल्लाह ताला हम सारे जन्नत में जाएंगे और वहाँ पे जो है महजूज़ हो रहे होंगे जन्नत के माहौल से इंशाल्लाह ताला। इंडॉक्ट्रिनेशन इसको कहते हैं कि जब आप किसी चीज़ को जो है वो क्या करते हैं, बग़ैर किसी एविडेंस लॉजिक के रीजनिंग के यकीन कर लेते हैं, तो उसको जैसे हमारे
फैमिली के किसी बड़े ने कोई बात की, किसी पीर ने कोई बात कर दी, किसी आलिम ने कोई बात कर दी, किसी सियासी लीडर ने कोई बात कर दी, तो चाहे हमें उसके अगेंस्ट एविडेंस मिलते रहेंगे, हम कहेंगे नहीं वही बात जो फलां फलां शख्स फलां साहब ने फरमाई है वो ठीक है। इसको इंडॉक्ट्रिनेशन कहते हैं, कंडीशनिंग। कंडीशनिंग किसको कहते हैं? मैं आपसे उस वक्त सुलह करूंगा जब आप मुझसे माजरत करेंगे या करेंगी। देखें, एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ एसोसिएट कर देना, मैं आपको ये जो टैबलेट है उस वक्त दूंगी बेटा जब आप जो है अपना होमवर्क मुकम्मल करेंगे। तो जब एक बच्चे की लर्निंग किसी किसी रिवार्ड या पनिशमेंट के साथ एसोसिएट हो जाती है, लिंक होती है, इसको हम क्या बोलते हैं? कंडीशनिंग कहते हैं। जब हम किसी बच्चे के बिहेवियर को रिवार्ड या पनिशमेंट के साथ या किसी दूसरे स्टिमुलस के साथ ऐड कर देते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं? कंडीशनिंग कहते हैं। जब हम पहले से स्टिमुलस दे देते हैं, पहले से स्टिमुलस दे देते हैं, मसलन जो है आप क्या करते हैं, आपने अपने बच्चे को जो होमवर्क कराना है ना, तो आप क्या करते हैं, ये ले लो बेटा टैबलेट, आप ले लो 10 मिनट टैबलेट दे लो, देख लो। अब बच्चा टैबलेट 10 मिनट देख लेता है, गेम खेल लेता है, तो अब जो है उसके बाद आप बच्चे से कहते हैं कि जी अब आपने बेटा बैठ के जल्दी जल्दी होमवर्क कर लो, ठीक है। अब बच्चे के माइंड में होगा अगली दफ़ा जब भी उसको टैबलेट दिया जाएगा तो उसे पता चल जाएगा कि ये टैबलेट मुझे दिया जा रहा है, इसका मतलब है इसके बाद मुझसे होमवर्क कराया जाना है या मुझे मुझे कहा जाना है कि बैठ के पढ़ो। ये होती है क्लासिकल कंडीशनिंग, जब आप स्टिमुलस पहले दे देते हैं, ठीक है, काम बाद में करवाते हैं बच्चे से। इसके अपोजिट होती है ऑपरेंट कंडीशनिंग, आप बच्चे से कहते हैं कि बेटा बैठ के खेल रहे हो कब से, आप बैठ के जो है वो होमवर्क कर लो, और होमवर्क करने के बाद जो है आप उसे कहते हैं कि बताएं आज आपने क्या खाना है, चलें आप 2 घंटे पढ़ते रहें, आप बताएं क्या पीने क्या खाना है, ठीक है। अगले दिन फिर ऐसे होता है, तो ये जब आप उसको रिवार्ड या टैबलेट अब आप उसको दे रहे हैं कि चलें आपने 2 घंटे होमवर्क किया या पढ़ते रहें तो थक गए होंगे, थोड़ी देर इंटरटेन हो लें, देख लें टैब या मोबाइल, अब ये आपने बाद में जो है वो कोई रिवार्ड दिया है, अब दोनों तरह से आप बच्चे के बिहेवियर को मॉडिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, इसको कंडीशनिंग कहा जाता है। ट्रेनिंग, ट्रेनिंग कहते हैं आटा गूंदना एक बच्ची को नहीं आता तो उसकी अम्मी उसको सिखाती है, कुकिंग करना उसको सिखाती है, साइकिलिंग सिखाई जाती है, ठीक है, ड्राइंग, पेंटिंग, गाड़ी चलाना, ये सारी चीज़ें ट्रेनिंग से आती हैं। किसी प्रैक्टिकल टास्क को जो टास्क के लिए जो टीचिंग की जाती है उसको ट्रेनिंग कहा जाता है, ठीक है। ये एनिमल्स को सुधारने के लिए, जानवरों को सिखाने के लिए भी ट्रेनिंग जो है वो दी जाती है, ठीक है जी। क्लासरूम प्रॉब्लम्स, हमारे क्लासरूम में कितनी तरह के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं जी। डिसिप्लिन प्रॉब्लम, बच्चे इल डिसिप्लिन हैं, क्लास में शोर है, सीटिंग अरेंजमेंट प्रॉपर नहीं है, तो ये क्लासरूम का एक प्रॉब्लम है। लर्निंग डिफ़िकल्टी, बच्चों की डिफरेंट लर्निंग डिफ़िकल्टीज हैं, टीचर को पता ही नहीं है कि मेरे किन बच्चों को क्या इशू है। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, बच्चों को उर्दू आती नहीं है और उस्ताद साहब जो है वो इंग्लिश में बच्चों को पढ़ा रहे हैं। ओवर क्राउडेड क्लासरूम, 40 बच्चों के बैठने की गुंजाइश है, क्लास में 60 बच्चा बैठा हुआ है। एबसेंटिज़म, बच्चा जो है वो गैरहाजिरियाँ बहुत करता है। लैक ऑफ चाइल्ड इंटरेस्ट, बच्चे की दिलचस्पी नहीं है पढ़ने के अंदर और टीचर जो है वो उसको डेवलप भी नहीं कर सक रहा। लैक ऑफ साइकोलॉजिकल करिकुलम, बच्चे की नीड के मुताबिक करिकुलम नहीं है। जैसे हमारे यहाँ पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो हमारा करिकुलम सारे का सारा अर्बनाइज्ड है, कोई 5 से 7% उसमें रूरल कल्चर है और हमारी जो है वो 60% या 65% पॉपुलेशन जो है आई थिंक हमारी जो है वो रूरल है, और करिकुलम हम पढ़ा रहे हैं 35% वाला सारों को, तो ये साइकोलॉजिकल करिकुलम नहीं है। इम्प्रॉपर टीचर की प्लानिंग, लेसन प्लानिंग है। अर्बनाइज करिकुलम ये मैंने बता दिया। इनएडिक्वेट असेसमेंट फॉर्मेट, असेसमेंट हम सही तरह से नहीं कर रहे, टीचर की स्टूडेंट के साथ रिलेशनशिप नहीं होता प्रॉपर, और बुलिंग है, क्लास में बच्चे एक दूसरे के ऊपर आवाज़ें कसते हैं, एक दूसरे को कोसते हैं, तो इससे भी क्लासरूम के प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। उसके बाद स्कूल प्रॉब्लम, स्कूल प्रॉब्लम्स में स्कूल कम है, स्कूलों के अंदर असाज़ा कम है, असाज़ा मौजूद हैं तो क्लासरूम कम है, क्लासरूम कम है तो फिर बच्चे ज़्यादा बैठे हुए हैं, फर्नीचर नहीं है, वॉशरूम कंप्यूटर नहीं है, ट्रेनिंग जो टीचर की टीचिंग है वो ट्रेडिशनल है, ट्रेनिंग प्रॉपर नहीं है, बच्चे ड्रॉप आउट हो जाते हैं, स्कूल छोड़ जाते हैं, कॉर्पोरल पनिशमेंट दी जाती है, पेरेंट्स इन्वॉल्व नहीं होते। उसके बाद है जी, व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन लिटरेट एंड एजुकेटेड पर्सन, आपकी तरफ सवाल है जी, आप में से कोई बता दे, एक पढ़े लिखे शख्स और एक एजुकेटेड शख्स में क्या डिफरेंस होगा जी, प्लीज। सर
सर एक जो लिटरेट पर्सन होता है ना उसको सिर्फ लिखना और पढ़ना आता है, लेकिन एजुकेटेड पर्सन जो है उसको बकायदा एक डिग्री होल्डर हो सकता है मेरे ख्याल में तो। ठीक है। अच्छा एजुकेशन की डेफिनेशन कोई मुझे बता सकता है? सर चेंज इन पॉजिटिव चेंज इन बिहेवियर नहीं, ये तो लर्निंग है। ब्रिंग अप एजुकेशन इज नॉट सर लेटेस्ट चीजों को बाहर इम्पार्टिंग निकाल के ले नॉलेज। आना। यूनेस्को वाली डेफिनेशन बता दें, यूनेस्को वाली कोई बता दें। जी कोई बताना चाह रही है फीमेल? जी प्लीज। सर एक्विजिशन ऑफ इम्पार्टिंग ऑफ नॉलेज एक्विजिशन ऑफ दैट स्किल एक्विजिशन ऑफ नॉलेज नॉलेज कैन हेल्प। हाँ एक्विजिशन ऑफ नॉलेज स्किल्स वैल्यूज बिलीव्स एंड हैबिट्स इज नोन एज एजुकेशन। अच्छा चलें, अब आपसे मेरा एक सवाल है, मैं स्लाइड हाइड कर रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा सा सोचने का मौका मिल जाए। एक बंदा है जी, वो गाड़ी का मैकेनिक है, बड़े अच्छे अखलाक हैं उसके, लेकिन वो पढ़ना लिखना नहीं जानता। क्या वो लिटरेट होगा, क्या वो एजुकेटेड होगा, या क्या वो इलिटरेटेड और अनएजुकेटेड होगा? जी सर लिटरेट होगा। पढ़ना लिखना उसको नहीं आता, फिर कैसे लिटरेट होगा? लिटरेट होगा सर, एजुकेटेड होगा। पर स्किल है ना उसके पास, और वेल मैनर्ड। वो तो स्किल लिटरेसी तो नहीं है, लिटरेसी कहते हैं पढ़ने लिखने को सिर्फ। सवाल सुने दोबारा, एक गाड़ी का मैकेनिक है, उसके पास सवाल स्किल सुने है, सवाल सुने सवाल सुने और एजुकेटेड। सवाल तो सुन लें। एक शख्स है, वो गाड़ी का बड़ा अच्छा मैकेनिक है, उसको पढ़ना लिखना नहीं आता। नहायत ईमानदार है, बड़े अच्छे उसके अखलाक हैं, हर एक के साथ बड़े अदब से पेश आता है, तो वो एजुकेटेड होगा ऑप्शन ए, अनएजुकेटेड होगा ऑप्शन बी था ये, लिटरेट होगा ऑप्शन सी था, इलिटरेट होगा ऑप्शन डी था, अनएजुकेटेड एंड इलिटरेट ऑप्शन डी ऑप्शन ई, पांच ऑप्शन है। जी सर हाँ, जो लिटरेट कह रहे हैं वो मुझे बताएं कैसे लिटरेट है वो। सर उसके पास स्किल है ना, तो स्किल भाई सर वो एजुकेटेड है बिकॉज़ स्किल है। सुन ले सुन ले सुन ही इज लिटरेसी के एजुकेटेड अंदर कोड नहीं आता भाई। सर ही इज एजुकेटेड पर्सन, ही इज एजुकेटेड, ही इज नॉट यस लिटरेट, ही इज इलिटरेट एजुकेटेड। ठीक है, वो अनपढ़ है बट एजुकेटेड है। एजुकेशन का नाम सिर्फ जो है वो पढ़ना लिखना नहीं होता या डिग्री लेना नहीं होता, एजुकेशन का नाम जो है वो नॉलेज एक बात है, सिर्फ नॉलेज एक बात है। स्किल वैल्यूज़ बिलीव्स एंड हैबिट्स, वो पांच वक्त का नमाजी है, एक पीएचडी डिग्री होल्डर है, उसको नमाज नहीं आती। और मैं ये यकीन से कह रहा हूँ कि हमारे पाकिस्तान के अंदर एक मुस्लिम मुल्क है, बहुत सारे पीएचडी डिग्री होल्डर को सही नमाज नहीं आती होगी, तो आप उसको एजुकेटेड कैसे कह सकते हैं? उसके पास जो बिलीव्स हैं, और जितना कोई पढ़ता लिखता जाता है ना जी, वो लिबरल होता चला जाता है, उसके बिलीव्स कमज़ोर होते जाते हैं। जितना सादा बंदा आप देखेंगे ना जी, एक जूती सीने वाला किसी सड़क के किनारे बैठा है, उसका अल्लाह पे जो यकीन होगा, एक पीएचडी बंदे, मैं हर एक के लिए नहीं कह रहा, ये मैं जनरल बात कर रहा हूँ मेजॉरिटी का, एक एमफिल पीएचडी बंदे का उतना पक्का यकीन अल्लाह की ज़ात पे नहीं होगा जितना उस जूती बनाने वाले का होगा, एक भेड़ चराने वाले का होगा अल्लाह की ज़ात पे। उसकी आमदन निहायत कमज़ोर है, उसकी आमदन मिलियंस में है, उस मिलियंस वाले का यकीन इतना ज़्यादा नहीं होगा जितना उस, मतलब कि मैं जनरल व्यू बता रहा हूँ, हर जगह ऐसा नहीं हो सकता, किसी जगह पे इसके उल्ट भी हो सकता है। तो ऐसा बंदा जिसके पास सिर्फ पढ़ने लिखने की सलाहियत हो वो लिटरेट हो सकता है, अगर पढ़ने लिखने के साथ उसके पास कोई स्किल है तो ही इज़ लिटरेट एंड एजुकेटेड, और अगर उसके पास इल्म नहीं है, सॉरी पढ़ने लिखने की सलाहियत नहीं है, बट वो जो है, अब देखें इल्म तो हम इनफॉर्मल एजुकेशन से भी लेते हैं ना, हमने मोड्स ऑफ एजुकेशन कहा कि प्रोसेस ऑफ एक्वायरिंग एजुकेशन थ्रू फॉर्मल नॉन फॉर्मल और इनफॉर्मल मीन्स। अब जो इनफॉर्मल मीन्स है वो तो कोई डिग्री नहीं देता उसको, उसकी तो कोई असेसमेंट नहीं होती, ठीक है तो वो भी एजुकेशन ही। तो एक जो अनपढ़ है यानी इलिटरेट है वो एजुकेशन एजुकेटेड हो सकता है, ये पॉइंट समझाना था मैंने आपको। अब ये क्लियर हो गया आपको जी?
सर इसको हम पॉजिटिव चेंज इन बिहेवियर भी तो कह सकते हैं ना नहीं नहीं पॉजिटिव सर लर्निंग एजुकेशन इज नॉट अबाउट पॉजिटिव चेंज इन बिहेवियर देखें चेंज इन बिहेवियर की जब भी बात आएगी पॉजिटिव है या नेगेटिव है वो लर्निंग को डिफाइन करेगा ठीक है आप ये कह सकते हैं कि सर एजुकेशन सर सर देखिए ना सर एजुकेशन एक ब्रॉड टर्म है ठीक है तो लर्निंग उसके अंदर नहीं आएगी वही मैं कह रहा हूँ ना कि आप जो डेफिनेशन बता रही हैं वो एजुकेशन की नहीं आती वो तो एक एक छोटा सा प्रोसेस है एजुकेशन का ठीक ठीक है चेंज इन बिहेवियर सिर्फ जो है ना अब वो एजुकेशन नहीं है एजुकेशन ब्रॉडर है उसमें हमने कहा कि नॉलेज वैल्यूज़ भी आती हैं कोई हुनर वो सीख रहा है बच्चा वो भी आती हैं वो सच बोलता है वो छोटों बड़ों का ख्याल रखता है वो सोशल सेंस उसके अंदर है ठीक है मस्जिद से जाके नमाज़ पढ़ने के बाद किसी के अच्छे जूते देख के जो है वो जूते पहन के घर नहीं आता वो ठीक है जी तो ये चीज़ें जो हैं वो सारी एजुकेशन के अंदर आती तो जो चेंज इन बिहेवियर है जन है ना जी सिर्फ वो लर्निंग हम कहते हैं अच्छा आगे हम चलते हैं आखिरी हमारा टॉपिक है सेकेंड लास्ट स्कूलोजी स्कूल किसको कहते हैं ये मैंने एक ब्रेन स्टॉर्मिंग क्वेश्चन आपको दिया था ये भी आपके नोट्स में नहीं होगा स्क्रीनशॉट ले लें स्कूलोजी बेसिकली एक ऑनलाइन लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्लानिंग से लेकर टीचिंग असेसमेंट रिजल्ट जनरेशन सर्टिफिकेशन हर एक चीज़ जो है एक सॉफ्टवेयर के ज़रिए आप ऑनलाइन प्रोवाइड करते हैं इसको स्कूलोजी कहा जाता है ऑनलाइन लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम दैट प्रोवाइड्स अ प्लेटफॉर्म फॉर एजुकेटर्स टू मैनेज एंड डिलीवर एजुकेशनल कंटेंट कम्युनिकेट विद द स्टूडेंट ट्रैक स्टूडेंट प्रोग्रेस यानी सारे का सारा काम आप क्या करेंगे एक सॉफ्टवेयर के ज़रिए एक लर्निंग मैनेजमेंट के सिस्टम के ज़रिए करेंगे ये स्कूलोजी कहलाती है स्कूल क्या होता है एक ऐसा फॉर्मल इंस्टीट्यूट जहाँ पे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस फॉर्मल वे में होती है स्कूल होता है लास्ट टॉपिक है स्क्रीनशॉट ले लें आपकी स्लाइड में नहीं होगा डेविड कोल्ब ने 1984 में एक कॉन्सेप्ट दिया था वो कॉन्सेप्ट है एक्सपीरियंशियल लर्निंग का ये दोनों का स्क्रीनशॉट ले लें आप इसको ऐड कर लें अपनी नोट्स बुक में तो एक्सपीरियंशियल लर्निंग किसने चार स्टेप्स बताए क्या होता है सबसे पहले तो एक्सपीरियंशियल लर्निंग लर्निंग बाय डूइंग लर्निंग थ्रू एक्सपीरियंसेस लर्निंग थ्रू एक्सपेरिमेंटेशन ये एक्सपीरियंशियल लर्निंग हो जिसमें बच्चे का नीड इंटरेस्ट शामिल होता है जिससे बच्चा डायरेक्ट एक्सपीरियंस गेन करता है ठीक है उसको हम एक्सपीरियंशियल लर्निंग बोलते हैं तो इसके चार स्टेप्स डेविड कोल्ब ने बताए एक्सपीरियंशियल लर्निंग के सबसे पहले उसने कहा कि कंक्रीट एक्सपीरियंस है कंक्रीट एक्सपीरियंस किसको कहते हैं डूइंग और हैविंग एन एक्सपीरियंस स्क्रीन शो नहीं हो रही नहीं हो रही नहीं आपकी वही पुरानी प्रीवियस आ रही है आप रीस्टार्ट करें अच्छा एक मिनट सर हो रही है स्क्रीन शो चलें मैं दोबारा डिस्प्ले कर देता हूं इनका اعتراض खत्म हो जाए आखिरी स्लाइड है हमारी फिर ईद वाले दिन मुझे ना याद करते रहे ना कि जी हमें तो स्लाइड नहीं शो हो रही थी अच्छा जी आप बताइएगा जी शो हो रही है स्लाइड नहीं हो रही है आ रही है अच्छा ये देखें हो रही है सर ये साइकिल उसने बनाया जी कोल्ब साइकिल एक्सपीरियंशियल लर्निंग का तो इसमें कंक्रीट एक्सपीरियंस रिफ्लेक्टिव एक्सपीरियंस या ऑब्जर्वेशन एब्स्ट्रैक्ट और एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन अब देखें बड़े आसान सा इसका साइकिल है ये साइकिल आपने देख लिया कंक्रीट एक्सपीरियंस क्या होता है कि जब बच्चा अपने हाथ से कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स को फिज़िकल ऑब्जेक्ट्स जिनको छू सकता है यूज़ कर सकता है मैनिपुलेट कर सकता है ठीक है ना जी मसलन मिट्टी से उसने कोई चीज़ बनानी है कोई जो है वो आर्टिफैक्ट कोई बनाना है उसने तो ये वो कंक्रीट एक्सपीरियंस कर रहा है फूल उसने देखा है ना जी फूल तो उसके कंपोनेंट पार्ट्स को देख रहा है तो वो उसने फ्लावर को पौधे से तोड़ा है उसके एक एक पार्ट को डिटैच कर रहा है ये उसका कंक्रीट एक्सपीरियंस है ऑब्जेक्ट के साथ एक्सपीरियंस हो रहा है ठीक है ये पहला लेवल होता है एक्सपीरियंशियल लर्निंग का दूसरा है रिफ्लेक्टिव अब जब देखें फूल को तोड़ा तो हम जब कोई चीज़ समझते हैं ना तो उसके बाद हम सोचते हैं कि अच्छा यहाँ से मुझे समझ आई यहाँ से नहीं आई तो रिफ्लेक्शन किसको कहते हैं रिफ्लेक्शन कहते हैं कि अपने स्ट्रॉन्ग और वीक एरियाज़ को देखना ठीक है रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन अब बच्चा इस पर अपनी रिफ्लेक्शन लेता है अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को देखता है कि मुझे फ्लावर के कौन से पार्ट जो है वो समझ लगे हैं और कौन से पार्ट समझ नहीं लगे ये होगी रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन इन लर्नर आइडेंटिफाई द डिस्क्रिपेंसीज बिटवीन देयर अंडरस्टैंडिंग कि क्या समझ आई क्या नहीं आई इस कंक्रीट एक्सपीरियंस से
थर्ड है एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्चुलाइजेशन, ठीक है जी। अब उसके बाद जहाँ से उसको नहीं आती तो ऑब्वियसली वो उस पर फोकस करता है, उसको ठीक करता है। एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्चुलाइजेशन, एब्स्ट्रैक्ट किसको कहते हैं, अब उसके जहन में एक एब्स्ट्रैक्ट ये थीम बन जाएगा कि जितने भी तरह के फ्लावर्स होंगे ना उनका स्ट्रक्चर ऐसे होगा, वो स्टैमन, कार्पल, पिस्टल जो भी उसके पार्ट्स होते हैं, वो सबसे बाहर से एक कैप सी होती है, उसके अंदर पेटल होती हैं, सेपल जिसे बोलते हैं गालबन, जो सब्ज वो होती है गोल सा स्ट्रक्चर जिसके अंदर पत्तियाँ लगी होती हैं। तो अब ये देखें, उसने उसके जहन में एब्स्ट्रैक्ट एक माइंड बन गया, जब भी जहाँ भी उसको यूज़ करना पड़े वो कर सकता है। इवन अगर वो उसका हाथ से खुद से स्केच बनाना भी चाहे तो उस तरह का वो भी बना सकता है। ये किससे बनाएगा, उस अपने एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट से बनाएगा जो उसने कंक्रीट एक्सपीरियंस के बाद जो है उसको मज़ीद बेहतर भी किया, उसकी गलतियों को दूर करके रिफ्लेक्शन से। अब आखिर पे आता है एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन। एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन से मुराद ये है कि अब जहाँ कहीं भी वो फ्लावर्स को देखेगा तो किसी और फ्लावर को उससे हट के, तो उसकी शेप मुख्तलिफ हो सकती है, कलर मुख्तलिफ हो सकते हैं, साइज़ मुख्तलिफ हो सकता है, बट वो उसको आइडेंटिफाई कर लेगा कि ये इस फ्लावर का ये पार्ट है, ये पार्ट है, ये पार्ट है। इसको कहते हैं एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन। क्लियर जी? एक्सपीरियंस, रिफ्लेक्ट, थिंक और एक्ट, ये चार जो है ये क्या है, कंपोनेंट है एक्सपेरेंशियल लर्निंग के या एक्सपेरेंशियल लर्निंग साइकिल के। डेविड कोल्ब एक अमेरिकन एजुकेशनिस्ट और ऑथर थे, ठीक है जी। तो ये जो है इसका साइकिल है, कंक्रीट पहले होता है, फिर रिफ्लेक्शन, एब्स्ट्रैक्ट और फिर एक्टिव पार्टिसिपेशन। तो इसने जैसे हमने लर्निंग के लर्निंग स्टाइल्स पढ़ने हैं आगे जाके चेन लर्निंग में, या जो हमने पढ़ा था थीरी ऑफ कंडीशंस ऑफ लर्निंग, रॉबर्ट गैगिन की थीरी जो है, एट टाइप ऑफ लर्निंग या हायरार्की ऑफ लर्निंग, चार पांच नाम है उसके। आवाज आ रही है जी? आवाज अब आ रही है जी? बस जी लास्ट टू मिनट से चले चले। अच्छा चले जी, मैं डिसकनेक्ट हुआ थोड़ा सा। मैं बता रहा था कि जैसे हमने ना रॉबर्ट गैगन की थीरी ऑफ कंडीशंस ऑफ लर्निंग की डेफिनेशन पढ़ी है, मेन थीरी तो हम आगे जाके पढ़ेंगे, उसमें मैंने आपको बताया था कि वो गैगन कहते हैं कि आर डिफरेंट टाइप्स की लर्निंग होती है और हर तरह की लर्निंग के लिए डिफरेंट टाइप की टीचिंग रिक्वायर होती है। इसी तरह कोल्ब ने भी 9 डिफरेंट लर्निंग स्टाइल्स बताए हैं बच्चे के। कितने बताए हैं जी? 9 डिफरेंट लर्निंग, एक्सपीरियंस से, इमेजिनेशन से, रिफ्लेक्शन से, एनालिसिस से, थिंकिंग से, डिसाइडिंग से, एक्टिंग से, इनिशिएटिंग से और बैलेंसिंग से। ये आपको जैसे याद करने की ज़रूरत नहीं है, इतना ही याद कर लें कि इसने 9 डिफरेंट स्टाइल बताएं, इतना ही पूछा जाएगा पेपर में, ठीक हो गया जी। साइकिल सारा याद करेंगे, ठीक है, इसके स्टेप्स। एक्सपेरेंशियल लर्निंग अब किसने दी है जी? ये न्यू टॉपिक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, मैं पिछली स्लाइड पर दोबारा जाता हूँ, उसका भी आप ले लीजिएगा। किसने दिया जी ये कॉन्सेप्ट? डेविड कोल्ब। कहाँ के रहने वाले थे? अमेरिका। कब दिया? 1984 में। तकरीबन जो है वो कितने साल बनेंगे सर? आपकी स्क्रीन शो नहीं हो रही इधर मुझे। अब नहीं हो रही तो फिर आप रीजॉइन कर लें। साइकिल वाली शो हो रही है सर, जिस पे साइकिल बना हुआ ना, साइकिल तो वाली शो हो रही है। मैं डिस्प्ले की हुई है अभी। अच्छा, इसके कितने साइकिल के कितने स्टेप्स हैं? चार, कंक्रीट, रिफ्लेक्शन, एब्स्ट्रैक्शन और एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन, और 9 इसने लर्निंग स्टाइल बताए हैं। ये 9 लर्निंग स्टाइल याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने लिखनी है, बट आप ये याद रखें कि डेविड कोल्ब ने एक्सपेरेंशियल लर्निंग प्रोफाइल में 9 डिफरेंट लर्निंग स्टाइल बताए। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारा पहला चैप्टर आज अल्लाह के नाम से खैर खैर से जो